الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا یہ سورہ فرقان ہے جہاں سے آج ہم پڑھیں گے. یہ قرآن مجید کی 25 نمبر کی سورہ ہے اور فرقان قرآن کا ہی ایک نام ہے جو حق اور باطل کے اندر فرق کرنے والی کتاب ہے, اس لیے اس کا نام فرقان ہے. اس میں بھی بہت ساری توحید کی دلیلیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور آخرت آئے گی, رسول پر ایمان, یہ ساری چیزوں پہ زور دیا گیا ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, بہت برکت والا ہے وہ جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل کیا تاکہ وہ سارے جہان والوں کو ڈرانے والا ہو جائے. فرقان نازل کیا, یعنی قرآن نازل کیا اپنے بندے پر تاکہ سارے جہان میں جنات بھی ہیں انسان بھی ہیں, سارے جہان والوں کو ڈرانے. بندے سے مراد یہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور فرقان سے مراد قرآن ہے. الذی لہ ملک السماوات والارض, وہ جس کے لیے بادشاہت ہے آسمان و زمین کی. ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک, اور نہیں بنایا اس نے اپنے لیے کوئی اولاد اور نہ ہی اس کی بادشاہت میں اس کا کوئی شریک ہے. وخلق کل شیء, اور ہر چیز کو اس نے پیدا کیا. فقدرہ تقدیرا, پھر اس کا اندازہ مقرر کیا پورا پورا. کتنی باتیں اس میں, پہلی بات یہ کہ آسمان و زمین کا ملکیت بادشاہت اسی کے لیے. نمبر دو, اس نے اپنے لیے کسی کو اولاد نہیں بنایا. نمبر تین, اس کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں, اس کوئی بھی شریک نہیں, اس کے اختیار میں کوئی شریک نہیں. نمبر چار, ہر چیز کو اس نے پیدا کی. یہ اللہ کی قدرت کاملہ اور اللہ کے معبود ہونے کی دلیل. واتخذوا من دونہ آلہتن, انہوں نے بنا لیا اللہ کے سوا معبود. لا یخلقون شیئا وہم یخلقون, جو نہ کچھ پیدا کر سکتے ہیں اور وہ خود پیدا ہوئے ہیں. دیکھیے, جن کو معبود بنایا گیا پوجا جاتا ہے, وہ کچھ بھی آج تک انہوں نے کچھ پیدا نہیں کیا بلکہ وہ خود پیدا ہوئے. ولا یملکون لانفسہم ضرا ولا نفعا, اور نہ ہی وہ اپنے آپ کے نفع اور نقصان کے مالک ہیں. ولا یملکون موتا ولا حیاۃ ولا نشورا, اور نہ وہ موت اور زندگی اور دوبارہ اٹھائے جانے کے مالک. موت کب آئے گی اس کی مالک نہیں, خود اپنی زندگی کے مالک نہیں ہے, دوبارہ اٹھنے کے مالک, کب اٹھائے جائیں گے اس کے مالک نہیں. تو یہ پہلے بتایا گیا کہ معبود کون ہے, جس نے آسمان زمین پورا بتایا گیا, جس نے پیدا کیا. یہاں بتایا جا رہا ہے کہ جن کو یہ پوچھتے ہیں, یہ کسی چیز کو پیدا نہیں کرتے. مطلب یہ کہ خالق جو ہوتا ہے, پیدا کرنے والا, اصل میں معبود وہی ہوتا ہے جو نفع نقصان کا مالک. وقال الذین کفروا ان ھذا الا افکن افترا, اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا کہ نہیں ہے یہ مگر یہ گڑا ہوا, ایک گڑھی ہوئی چیز ہے جس کو اس نے گڑ لیا ہے. یعنی مکہ کے مشرکین کفار قرآن کے بارے میں کیا کہتے تھے کہ ایک گڑھی ہوئی چیز ہے جس کو اس نے گڑ لیا ہے. وَآعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ, اور آخرون, اور کچھ دوسرے لوگوں نے بھی اس کی مدد کیا ہے. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتے تھے کہ انہوں نے اس کو گڑ لیا ہے, لیکن اب یہ تو پڑھنا لکھنا ان کو تو آتا نہیں ہے, لیکن یہ کچھ اور لوگ ہیں جنہوں نے ان کی مدد کر دیا ہے. فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا, اللہ فرماتا ہے انہوں نے ظلم اور جھوٹ پر اتر آئے. وہ جو ہے ایک دم بالکل ایسی بات لے کر کے آئے جو ظلم تھا, یعنی انصاف والی بات نہیں تھی, اور ایک دم جھوٹ تھا جو حقیقت کے خلاف تھا. وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, انہوں نے کہا کہ یہ تو پہلے لوگوں کی داستانیں ہیں. اقتطبہ, جس کو اس نے جو ہے لکھوا لیا ہے,
फहिया तुम लिया अलैहि बुकरतन व असीला, तो ये सुबह और शाम उसी को पढ़ा जा रहा है, इसने जो है कहीं से लिखवा लिया है और उसी को सुबह और शाम जो है पढ़ा जा रहा है। कुल, ऐ नबी आप कह दीजिए, अनज़लहु अल्लज़ी यअलमु सिर्र फिस समावाति वल अर्ध, कह दीजिए कि इसको नाजिल किया है उसने जो आसमान और जमीन की पोशीदा बातों को जानता है। इन्नहु काना गफूर रहीमा, और बेशक वो गफूर है, बख्शने वाला और रहम करने वाला है। यानी अगर वो रहम करने वाला नहीं होता तुम्हारी इतनी सारी जो बातें हैं अब तक तुम हलाक हो जाते, तुम पर अजाब भी आ जाता, लेकिन वो रहम करने वाला है कि तुम्हारी इन सारी बातों के बावजूद तुमको ढील और मोहलत दे रहा है। वकालु मा लिहाज़ा रसूल, अभी तो पहला इल्ज़ाम तो उन्होंने कुरान पे लगाया मक्का के। इसे आप देखें, आज अगर कोई आदमी, कोई शरारती आदमी कुरान के बारे में कोई बात कहता है या कुरान के बारे में ये बोलता है कि ये निकाल दो, ये सारी चीजें सही नहीं है, तो आज के जो लोग हैं ये इससे ज्यादा ऐसे ऐसे लोग पैदा हो चुके हैं जो कुरान के बारे में एतराज कर चुके हैं। तो हमको यकीन रखना चाहिए कि ना वो कुछ कर पाए, आज तक चैलेंज वो कबूल नहीं कर पाए और ना कुछ कर सके, और ना आज भी कोई कर पाएगा, ना क़यामत तक कोई कर। तो पहले उन्होंने कुरान पे इल्जाम लगाया, गढ़ा हुआ है, गढ़ के लाए, पहले लोगों की दास्तानें हैं, कहानियां। अब रसूल पे इल्जाम, वकालु मा लिहाज़ा रसूल, वो कहते हैं कि क्या हो गया इस रसूल को, याकुलु ताम व यमशी फिल अस्वाक, ये खाता है और बाजारों में चलता है। लौला उन्ज़िला इलैहि मलकुन फयकून माहु नज़ीरा, क्यों इसके साथ कोई फरिश्ता नाजिल नहीं हुआ, इसकी तरफ कोई फरिश्ता नाजिल क्यों नहीं हुआ जो इसके साथ वो भी डराने वाला हो जाता। अभी रसूल पे ना मानने के लिए एक बहाना कि ये हमारे साथ खाता है, जो हम खा रहे हैं ये खा रहा है, तो रसूल को खाने वाला नहीं होना चाहिए, फरिश्ता होना चाहिए। हम बाजार में जा रहे हैं कोई सामान लाने के लिए, खरीदो फरोख के लिए तिजारत के लिए जाता है, तो फरिश्ता होना चाहिए जिसको सब कारोबार से, रोजी रोटी से कोई मतलब ही ना हो, और कोई फरिश्ता इसके साथ उतरना चाहिए जो इसकी गवाही दे, इसके साथ में वो भी दावत दे कि हाँ भाई रसूल है। और युल्की इलैहि कंज़ुन, या इसके तरफ कोई खजाना उतरना चाहिए, कोई इसके पास खजाना होना चाहिए ताकि हर एक चीज से बेनियाज हो। औ तकून लहु जन्नतुन, या इसके पास कोई बाग होना चाहिए, बाग या कुलु मिन्हा, जिसमें से खाए। ये बाजार जाना, रोजी रोटी कमाना, कुछ करना लाना, ऐसा बाग इसके पास होना चाहिए जिसमें से खुद अपना खाए और किसी चीज की जरूरत ना हो। وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا, और जालिमों ने कहा कि नहीं तुम इत्तिबा करते हो मगर एक ऐसे आदमी की जिस पे जादू किया हुआ है। इस पर रसूल पे इल्जाम, इसके पास तो बाग नहीं है, इसके पास खजाना होना चाहिए, इसके पास बाग होना चाहिए, हाँ इसके पास, ये तो बाजारों में नहीं जाना चाहिए, इसको इसको खाना नहीं खाना चाहिए, फरिश्ता उतरना चाहिए, ये सब वो मुतालबात हैं, डिमांड है जो रसूल की रिसालत को ना मानने के लिए अलग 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 बहाने थे। ये तो जादू ज़दा है, इस पे जादू हो गया। अल्लाह कह रहा उन्ज़ुर कैफ़ ज़रबू लकल अम्साल, ऐ नबी आप देखिए ये आपकी कैसी कैसी मिसालें बयान करते हैं, किसी एक बात पे ये मुत्तफिक नहीं है, कभी आपको कुछ कहते हैं कभी कुछ कहते हैं। फ़ज़ल्लू, ये गुमराह हो चुके हैं, फला यस्ततीउना सबीला, अब ये रास्ते की सही सीधे रास्ते की जो है हिदायत नहीं पाएंगे या सीधा रास्ता इनको मिलने वाला नहीं। तबारक अल्लज़ी इंशा जअल लका खैरन मिन ज़ालिका जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, बहुत बरकत वाला है वो, यानी अल्लाह इंशा जअल लका, अगर वो चाहे तो आपके लिए बना दे इससे बेहतर बाग जिसके नीचे नहरें बहती। ये जो लोग बोलते हैं कि नबी के लिए कोई बाग होना चाहिए, ऐ नबी अल्लाह बहुत बरकत वाला है, अगर वो चाहे तो आपके लिए इससे बेहतर, ये जो बोल रहे हैं इससे बेहतर बाग अल्लाह बना सकता है आपके लिए। वजाल का कसूरा, और वो आपके लिए बहुत सारे महल बना सकता है, आपके लिए बहुत बड़े बड़े महल कर सकता है, लेकिन अल्लाह ने क्यों नहीं किया, ये हिकमत है। आपको बहुत ज्यादा दौलत, बहुत ज्यादा सारी चीजें दे दे तो बहुत सारे लोग दौलत देख करके आ जाते हैं करीब, फिर वहां सही गलत की तमीज नहीं होती है। बहुत सारा एक आदमी मालदार बहुत ज्यादा होता है तो उसके पीछे बहुत सारे हवारी मवारी उसके करीब जो है बहुत सारे लोग आ जाते हैं पैसा देख करके। अल्लाह कह रहा अल्लाह आपको इससे ज्यादा दे सकता था, बड़े बड़े महल दे सकता था, लेकिन नहीं। फिर वो सही गलत में तमीज कैसे होगी, बहुत से लोग ऐसे भी आ जाएंगे उसमें। हाँ लेकिन यहाँ हक और बातिल है, आदमी सोच समझ के कबूल करे चाहे उस आदमी के पास कुछ भी ना हो। बल्कि जबू बिस्ता, बल्कि ये अल्लाह कह रहा असल में हकीकत ये कि ये लोग झुठला रहे हैं, इन्होंने झुठला दिया आखिरत। ये बाग लाना और ये बात, ये सब बहाना है,
डिमांड बहाना है ना मानने का। असल बात यह है कि ये आखिरत मानते ही नहीं। وَآتَدْنَا لِمَنْ كَذَّبَ بِالسَّاعَةِ سَعِيرًا, और हमने तैयार करके रखा है उसके लिए जो आखिरत को यानी कयामत को झुठलाता है भड़कती हुई आग तैयार करके रखा। اِذَا رَأَتْهُمْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ, जब वो आग उन्हें देखेगी दूर से, दूर की जगह से, سَمِعُوا لَهَا, तो वो सुनेंगे उसके लिए तगयुजन, बहुत ही गुस्से में, गुस्से वाली आवाज, ज़फ़ीरा और गधे की आवाज, यानी जहन्नम इतने गुस्से में होगी, सूरह मुल्क के अंदर भी है, जहन्नम इतने मुजरिम को देखेगी तो बिल्कुल भड़क जाएगी, जैसे कोई शेर हो, कोई भूखा भेड़िया हो, अपने शिकार को देखे तो बिल्कुल बिखर जाए और बिल्कुल दौड़ के पकड़ने के लिए। ऐसे जहन्नम भी इतने सालों से अपने मुजरिमों को और खुराक का, शिकार का इंतजार कर रही, देखेगी तो गुस्से से आवाज निकालेगी। वैदा उल्कु फीहा मकानन ज़य्यफन, और जब उन्हें डाला जाएगा उसमें से, किसी तंग जगह में से, किसी तंग जगह से उनको डाला जाएगा, मुकर्रिनीना, जो बधे हुए होंगे, जकड़े होंगे, दाऊ हुना लेकर सबूरा, तो वहां वो मौत को पुकारेंगे। तो मालूम होता है कि जहन्नम इतनी कुशादगी के बावजूद वहां हर एक को इतना तंग जगह में डाला जाएगा कि जैसे उलटने पलटने के लिए जगह ना हो, एकदम बिल्कुल हर हर जहन्नमी को या हर मुजरिम को इस तरह से, जैसे कोई पिंजरा होता है, एक पिंजड़े में एक जानवर को बंद कर दो फिर भी वो चलता है, लेकिन यहाँ पर इतना तंग जगह होगी, इतना तंग, एक मुजरिम को इतनी तंग जगह में डाल दिया जाएगा। अल्लाह कह रहा है कि इतने तंग जगह से उनको डाला जाएगा, जकड़े हुए होंगे, हाथ पैर बंधे होंगे जंजीरों से, और वो मौत को पुकारेंगे, मौत पुकारेंगे। अल्लाह कहेगा अल्लाह तदउ लियौम सुबूरन वाहिदा, आज तुम एक मौत को मत पुकारो, तदउ सुबूरन कसीरा, बहुत सी मौत को पुकारो, बहुत सी मौत को, ये मतलब उनको जलील करने के लिए, एक मौत नहीं हजारों मौत पुकार लो, इस तरह मतलब जुमला होता है। कुल अजालिका खैरुन अम जन्नतुल खुल्द, ऐ नबी आप कह दीजिए ये, यानी जो अभी बयान हुआ ये जहन्नम की ये सजा, ये तंगी, हाँ, ये ज्यादा बेहतर है, अम जन्नतुल खुल्द लती उइदल मुत्तकून, या वो जन्नत जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया, हमेशगी वाली जन्नत जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया, दोनों में कौन बेहतर है जरा देखो। ऐ नबी इनसे पूछो, मुशरिकीन से, क्या चाहिए तुमको। कानत लहुम जज़ा मसीरा, उनके लिए जो उनके लिए बदला और ठिकाना होगी, वो जो है जन्नत जो मुत्तकियों के लिए बदला और ठिकाना होगी, लहुम फीहा मा यशाउना, उनके लिए उसमें वो होगा जो वो चाहेंगे, खालिदीना, हमेशा हमेशा, यानी जन्नत जिसका मुत्तकियों से वादा किया गया, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे, जो चाहेंगे उनके लिए सब है, काना अला रब्बिका वादम मफूला, और ये तेरे रब के ऊपर ऐसा वादा है जो काबिल तलब है, यानी ऐसा वादा जो अल्लाह ताला से मांगा जा सकता है, इसलिए कहा गया कि जन्नतुल फिरदौस अल्लाह से मांगो, ये ऐसा वादा है जो तलब किया जा सकता है। तो यहाँ नबी से कहा गया पूछो इनसे दोनों बेहतर कौन है, तंग जगह चाहिए जहां मौत मौत पुकारा जाए, या इसी जगह, और जिस दिन हम उन्हें जमा करेंगे, और उनको भी जिनको अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत की जाती थी, यानी वो लोग इबादत करने वाले और जिनकी इबादत की जाती थी, हम दोनों को जमा करेंगे, फयकूल, तो कहेगा अल्लाह कहेगा, अअंतुम अज़ललतुम इबादी, अल्लाह पूछेगा उनसे क्या तुमने हमारे बंदों को गुमराह कर दिया था। अल्लाह ताला जिन जिन को माबूद बनाया गया था अल्लाह सबको वहां जमा करेगा, जिनको लोग पूजते थे किसी भी सूरत में, चाहे उनसे दुआएं मांगते थे, पुकारते थे घर में बैठे बैठे, या उनके उनके आस्थानों पे जाके पुकार, अल्लाह उनको जिंदा करके वहां पूछेगा, चाहे कोई भी हो, सारे अल्लाह ताला जबान भी देगा, अगर किसी ने पौधे पेड़ पौधे को पूजा है अल्लाह जबान देगा देगा, पूछे, उसमें सब लोग हैं, जितने भी ईसा अलैहि सलाम को किसी ने बनाया, या उसके अलावा जितने भी किसी किसी नबी को, किसी वली को, किसी शहीद को, पत्थर दरख, हाँ, जिसको भी जिसने पूजा, अल्लाह कह रहा हम सबको जमा करेंगे, पूछेंगे उनसे, पूछेंगे क्या तुमने हमारे इन बंदों को गुमराह किया था, हम हुम ज़ल्लुस सबील, या खुद, या ये खुद ये लोग गुमराह हो गए थे, तुमने किया था या ये खुद गुमराह हुए थे। कालू, वो कहेंगे, वो सारे लोग कहेंगे, सुबहानक, अल्लाह तू पाक है, मा काना यंबगी लना अन नत्तखिदा मिन दूनिका मिन औलिया, ये हमारे लिए तो मुनासिब ही नहीं है कि हम तेरे सिवा किसी को औलिया बनाए, यानी दुनिया में हम जब थे तो तुझको छोड़ के हम किसी को आज तक औलिया अपना मददगार नहीं बनाए, तो जब हम तुझ तेरे अलावा किसी को मददगार नहीं बनाए,
हम अपने बारे में किसको बोलेंगे कि तुम हमारी इबादत करो। हमारा हाल तो ये था कि हमने तुझको छोड़ के किसी को अपना वली मददगार बनाया ही नहीं, जब तेरे अलावा कोई है नहीं, हमने नहीं किया तो हम अपने कैसे अपने बारे में बोल सकते हैं। वलाकिन मत्तअतहुम आबाउहुम, लेकिन ऐ अल्लाह बात यह है कि तूने उन्हें दुनिया में बहुत सारे फायदे की चीजें दिया, इनके बाप दादा को दिया, हत्ता नसु जिक्र, यहां तक कि उन्होंने हत्ता नसु जिक्र, यहां तक कि ये नसीहत भूल गए। अल्लाह बात यह है कि तूने इनको दुनिया में बहुत ऐशो आराम और हर तरह की खुशहाली इनके बाप दादा को इनको तूने दिया, जिसमें पढ़ के ये जिक्र को नसीहत को भूल गए। वकानु कौमन बुरा, और ये हलाक होने वाले लोग थे। फकत कज़्ज़ब, इसे मालूम होता है अल्लाह कह रहा फकत यकीनन कज़्ज़बूकुम, उन्होंने तुमको झुटला दिया। बीमा तकुलून, जो तुम कहते थे, तुम जो कह रहे थे कि ये हमारे फला हैं, बड़े हैं, ये हैं, वो हैं, तो इन्होंने तो तुमको झुटला दिया। फमा तस्ततिउन सरफन वला नसरा, तो आज ना तुम, आज तुम्हारे पास ये ताकत नहीं है, तुम ताकत नहीं रखते हो ना तो इस अजाब को हटाने की और ना खुद अपनी मदद करने की। आज जो अजाब है ना तो खुद ना तो इसको हटाने की ताकत रखते हो और ना मदद करने की। अब ये जिनको तुमने पूजा था वो सब इनकार करके चले गए। ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا, और जो भी तुम में से जुल्म करेगा हम उसे बड़ा अजाब चखाएंगे। ये कौन सा जुल्म है? वही शिर्क है, इसको याद रखें, बड़ा अजाब चखाएं, क्योंकि इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं है, क्योंकि बात वही चल रही है जो मुशरिकीन किए थे। वमा अरसलना क़ब्लक मिन अल मुरसलीन, और हमने आपसे पहले नहीं भेजा रसूलों को, इल्ला इन्नहुम लयाकुलून अत्ताम व यमशून फिल अस्वाक, मगर बात यह है कि वो भी खाना खाते थे और बाजारों में चलते थे। ये जवाब है उनके, मुशरिकीन मक्का का, ऐ रसूल हमने आपसे पहले जितने रसूल भेजे सब खाना भी खाते थे और जरूरत के लिए कारोबार के लिए बाजारों में भी जाते थे, चलते थे। और जालना बाज़ुकुम लिबाज़िन फितना, और हमने बनाया है तुम में से बाज को बाज के लिए आजमाइश, ये सब आजमाइश है। अतस्बिरून का, तुम सब्र करते हो, वकाना रब्बुका बसीरा, और तुम्हारा रब देखने वाला है। तो हमने एक दूसरे को आजमाइश बनाया, एक ईमान वाला एक काफिर नहीं मानने वाला, दोनों एक दूसरे के लिए आजमाइश है। जो नहीं मानने वाला है वो आजमाइश है मोमिन के लिए, और मोमिन के लिए आजमाइश है। नबी के जितने दुश्मन है वो भी सब आजमाइश। अल्लाह कर हमने बास को बास के लिए आजमाइश बना दिया है, यानी हमेशा से ऐसा रहा है, मानने वाले नहीं मानने वाले। अतस्बिरून, क्या तुम सब्र करते हो? यह असल चीज है, क्या सब्र करते हो? ये सवाल है, क्या तुम सब्र करते हो? वकाना रब्बू का बसीरा, और तुम्हारा रब देखने वाला है। وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكة او نرى ربنا, और ये कहते हैं वो लोग जो हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते हैं, जिनको हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं है, क्या कहते हैं? لولا انزل علينا الملائكة, क्यों नहीं नाजिल किया गया हमारे ऊपर कोई फरिश्ता? او نرى ربنا, या हम अपने रब को अपने सामने देखते? لقد استكبروا في انفسهم وعتوًا كبيرا, अल्लाह फरमाता है इन्होंने तकब्बुर किया अपने आप में, यानी इन्होंने शरकसी अख्तियार किया और बहुत बड़ी सरकशी किया, अपने दिलों में बहुत बड़े बन गए। इस्तकबरू फी अनफुसहुम, या अपने दिलों में इन्होंने तकब्बुर किया, यानी अपने दिलों में बहुत बड़े बड़ाई तकब्बुर, और इन्होंने बहुत बड़ी सरकशी किया। ये क्या, अब देखिए क्या कहते थे कि फरिश्ते क्यों नहीं उतरते, हम अपने रब को अपने सामने देखें। अल्लाह कह रहा यौम यरून अल मलाइकत ला बुशरा यौम इज़िन लिल मुजरिमीन, जिस दिन ये देख लेंगे फरिश्तों को, ला बुशरा यौम इज़िन लिल मुजरिमीन, उस दिन कोई खुशखबरी नहीं होगी मुजरिमों के लिए। वयकूलून हिजरम महजूरा, और वो कहेंगे काश हमारे और इनके दरमियान जो है एक आड़ मजबूत रुकावट बन जाती। फरिश्तों को देखने के बाद क्या कहेंगे? काश हमारे और इनके दरमियान एक आड़ बन जाता, हिजरम महजूरा, आड़। फरिश्तों को देखेंगे, फरिश्ते अजाब लेके आ रहे हैं, जिस दिन फरिश्तों को देखेंगे ये, हाँ फरिश्ते मार रहे होंगे, या तो कयामत का दिन होगा और या तो इनकी अपनी मौत का दिन होगा, जो भी है फरिश्तों को जब देख लेंगे, फरिश्तों को बोल रहे हैं ना फरिश्ते क्यों नहीं उतर रहे हैं, जिस दिन फरिश्तों को देख लेंगे या तो उनकी असली शक्ल में देख लेंगे, ये कहेंगे काश हमारे इनके दरमियान एक आड़ हो जाता, हम इनको ना देख पाते। तो कदीम नमिन, और हम उसकी तरफ आएंगे, कदीम ना, और हम आएंगे, इलामा आमिलू मिन आमलिन, उनके उस अमल की तरफ जो उन्होंने अमल किया है, फजअलनाहु हबा मंथूरा, तो हम उसे बिखरा हुआ गुबार बना देंगे, जर्रा बना देंगे, जो कुछ इन्होंने अमल किया है दुनिया में, ये कुफार
मुशरिकीन नेकी के नाम पे या जो भी इन्होंने किया दीन यानी अपने हिसाब से, सबको हम जो है जर्रा बना के उड़ा देंगे, कुछ नहीं मिलने वाला इनको। अस्हाबुल जन्नत यौमइज़िन खैरुन मुस्तकर्रुन व अहसनु मकीरा, उस दिन जन्नत वाले ठिकाने के एतबार से बेहतर और आरामगाह के एतबार से अच्छे होंगे। अच्छे आरामगाह के एतबार से और ठिकाने के एतबार से उस दिन अच्छे कौन होंगे? अस्हाबुल जन्नत, जन्नत वाले। यौम तशक्कक़ अस्समाउ बिल ग़माम, और जिस दिन आसमान बादल के साथ फट जाएगा, बदली के साथ, बादलों के साथ फट जाएगा। वनुज़िल्लल मलाइकतु तंज़ीला, और फरिश्ते उतारे जाएंगे लगातार आसमान। ये क़यामत का मंजर है, आसमान फटेगा और बदलियों की तरह, जैसे बदली का साया होता है उसके दरमियान से फरिश्ते लगातार उतरते चले आएंगे। मैदान महशर कायम होगा, जमीन पर ही कायम होगा मैदान महशर, फरिश्ते सब उतरते चले आएंगे। अल-मुल्कु यौमइज़िन अल-हक़्क़ु लिर-रहमान, उस दिन हकीकी बादशाही सिर्फ रहमान की होगी। वकाना यौमन अलल काफिरीन असीरा, और काफिरों पर वो बहुत मुश्किल दिन होगा। वयौम यअज़्ज़ु अज़्ज़ालिमु अला यदैही, और उस दिन जालिम अपने हाथों को काटेगा, जैसे कोई आदमी बहुत गुस्से में अपने उंगली चबाए हाथ को काटे, जालिम उस दिन अपने हाथों को गुस्से से काटेगा। यकूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअ अर-रसूलि सबीला, और कहेगा कि ऐ काश मैंने रसूल के साथ अपना रास्ता बनाया होता, रसूल के साथ में लग गया होता, रसूल की दावत, रसूल या रसूल के साथ जिन रसूल की तरफ बुलाने वाले उनका रास्ता अपनाया होता, रसूल के साथ अपना रास्ता अपनाया होता, बनाया होता। या वैलता लैतनी, आए मेरी बर्बादी, हाय मेरी बर्बादी, लम अत्तखिज़ फलानन खलीला, मैं फलां को अपना दोस्त ना बनाया होता, जो जिन्होंने उनको गुमराह किया, जिनके पीछे चल करके बर्बाद हुई, ऐ काश फला को अपना दोस्त ना बनाया होता। लकद अज़ल्लनी अनी ज़िक्री बादा इज़ जाअनी, उसने तो मुझको गुमराह कर दिया उस नसीहत से जो मेरे पास आ चुकी थी, नसीहत आने के बाद उसने मुझको गुमराह किया। ये वो लोग हैं, ये वो सारे लोग हैं जो गुमराही का जरिया बने, उनके बारे में क्या कहें, काश ऐ काश मैंने उसको अपना दोस्त ना बनाया होता। वो सारे लोग इसमें आ जाते हैं जिनकी वजह से कोई गुमराह हुआ है। कान शैतानु लिल इंसानी खजूला, और शैतान तो हमेशा इंसान को छोड़ने वाला है, छोड़ जाने वाला है। खजूला, वो दुनिया में धोखा देगा और आखिर में साथ छोड़ देगा, बहुत वादे कराएगा और इतनी इतनी कस्में का नहीं, लेकिन साथ छोड़ देगा, एंड टाइम पे साथ छोड़ देगा, शैतान का यही काम है। हाँ, तो दुनिया में भी गुमराह करेगा। अब शैतान यहाँ इंसानों की शक्ल में, चाहे इंसानी भी शैतान, जिन्नाती भी शैतान। अब यहाँ जो बोल रहा फलां को दोस्त ना बनाया होता, तो कौन, वो इंसानी शैतान, इंसानों में जो शैतान थे, तो जो इंसानों में शैतान थे, ऐ काश मैं उनको अपना दोस्त ना बनाया होता। वकाल रसूल या रब्बी इन कौम इत्तखज़ु हाज़ल कुरआन महजूरा, अब एक और बात बहुत अहम बात है, और रसूल कहेंगे ऐ हमारे रब बेशक मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ दिया था, इस कुरान को छोड़ी जाने वाली चीज बना दिया था। ये सारी उम्मत के रसूल, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल सल्लम कयामत के दिन ऐसे लोगों के खिलाफ गवाही देंगे, और ऐसे लोगों के खिलाफ अल्लाह के रसूल सल्लम जो है कयामत के दिन अगेंस्ट गवाही देंगे, अल्लाह मेरी कौम के ये फला फला लोग, या मेरी कौम के ये लोग हैं जिन्होंने कुरान को क्या बना दिया था, छोड़ी हुई चीज। जैसे एक, अब देखिए बहुत अहम, हम सब देखें कि हमने कुरान से हमको कितनी मोहब्बत है, जिस आदमी को जिस चीज से लगाव और दिलचस्पी और मोहब्बत होती है उसको छोड़ी हुई चीज नहीं बनाता है, हमेशा उसको पढ़ना हमें। अब ये कौन लोग हैं, छोड़ने में बहुत सारी चीजें आती हैं, छोड़ने में पढ़ना नहीं, छोड़ने में पढ़ना लेकिन उसमें समझना नहीं, गौर नहीं करना, ये भी आता है, समझना तो उस पर अमल नहीं करना, ये भी इसमें आता है। जिंदगी कितने लोग आज आप देखिए मुसलमानों में कितने लोग हैं जिनको आज तक कुरान पढ़ना नहीं आता, अफसोस नहीं है उनको, दुनिया की सारी चीजें आती नहीं, कुरान पढ़ना नहीं है, अल्लाह का कलाम नहीं पढ़ना आया तो कितनी अफसोस की कीड़ा बताइए, अल्लाह का कलाम जिसको नहीं आया। रसूल कहेंगे अल्लाह ये मेरी कौम के लोग हैं, कुरान को एकदम बस ऐसे ही छोड़ी हुई चीज बना दिया था। तो चाहे वो लोग जो ईमान नहीं लाए वो भी इसमें आते हैं, और जो ईमान लाने के बाद इसको एकदम आम किताब की तरह बना दिया, बस कहीं पढ़ी है कहीं रख दिया, तो उसकी वकात नहीं। हाँ, जब कभी कुरान यानी उठाना हुआ कोई कसम खाना उठा लेगा, कुछ मामला आया तो कुरान चूमेगा, लेकिन छोड़ दिया इसको मतलब
ना इसको पढ़ना, तिलावत, अमल, समझना, कुछ भी नहीं। हिदायत की बात है कुछ नहीं। अल्लाह के रसूल गवाही देंगे कयामत के, अल्लाह ये मेरी कौम के लिए कुरान को छोड़ दिया था। इसलिए हम सबको इससे बचना चाहिए और हमको रोजाना इस कुरान को थोड़ा थोड़ा अपनी ताकत के हिसाब से जैसा भी आता है पढ़ना, समझना, जो भी अल्लाह ने तौफीक दिया है, इस कुरान से मोहब्बत, अल्लाह के कलाम से जो है लगाओ रोजाना थोड़ा थोड़ा। वकदालिक जालना लिकुल नबीयिन अदुवन, और इसी तरह हमने बनाया हर नबी के लिए अदुवन, दुश्मन, मिनल मुजरिमीन, मुजरिमों में से हर नबी के लिए हमने दुश्मन बनाया था। यह आजमाइश थी, अल्लाह ने पहले कहा कि बाज के लिए आजमाइश है, तो हमने हर नबी के लिए दुश्मन बनाए थे। वो कफा बि रब्बिक हादियन व नसीरा, और तेरा रब काफी है मददगार के लिए आपका, ऐ नबी आपका रब जो है, आपका रब काफी है हिदायत देने और मदद करने के लिए। यानी आपके दुश्मन तो हैं, ठीक है हमने बनाया है, वो क्या करेंगे, आपकी मुखालिफत करेंगे, आपके खिलाफ लोगों को भड़काएंगे, साजिशें करेंगे, प्लानिंग करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला आपके लिए मदद करने वाला और हिदायत देने वाला। وقال الذين كفروا لولا انزل عليه القران جملة واحدة, ये कुफार कहते हैं कि इस नबी पर यह कुरान एक ही बार क्यों नाजिल नहीं हो गया, बस एक बार उतर जाना चाहिए पूरा। जैसे मूसा अलैहि सलाम को एक साथ अल्लाह ने तख्तियां दे दी थी अल्लाह ताला एक साथ ही, तो ऐसे ही इस कुरान को एक साथ क्यों नहीं उतार दिया गया। कज़ालिका, अल्लाह फरमाता जवाब दे रहा है कज़ालिका, इसलिए वजह क्या है, इस वजह से लिनुसब्बित बिही फुआदका, ताकि हम मजबूत कर दें आपका दिल। थोड़ा थोड़ा उतारने का, थोड़ा थोड़ा उतारने का मकसद ये है आपका दिल इससे मजबूत हो जाए। थोड़ा थोड़ा उतरेगा, मौका महल पे उतरेगा, जब जरूरत होगी तब उतरेगा, इससे वो चीजें आपके दिल में बैठती चली जाएंगी। हाँ, और इससे बहुत सारे फायदे हैं। और अत्तल ना हो तरतीला, और हमने इसको खूब ठहर ठहर के पढ़ा है, 23 साल के अंदर उतरा है, 23 ईयर में कुरान थोड़ा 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 हमने इसको ठहर ठहर के खूब पढ़ा है इसको, तो ये ताकि आपके दिल में अच्छी तरह बैठ जाए। सही बात है, वला यातून कभी मसलिन इल्ला जीना कबिल हक, और नहीं ये लाते हैं आपके पास, वला यातून का बे मसलिन, और वो तेरे पास कोई मिसाल नहीं लाते, है नबी आपके पास ये कोई मिसाल नहीं लाते, इल्ला जीना कबिल हक वह अहसना तफसीरा, मगर हम तेरे पास हक और बेहतरीन तफसीर भेज देते हैं। जब भी ये लोग आपके पास कोई ऐसी चीजें लेके आते हैं, तो हम उसका फौरन जो है उसकी बेहतरीन तफसीर हक के साथ उसका जवाब हम कुरान में उतार देते हैं। अब इससे एक बहुत बड़ा फायदा है कि कुरान एक साथ, यानी कई अल्लाह के नबी सल्लम इतने दिनों तक थे, जो रोजाना के मसाइल होते थे, कभी कोई मसला, कभी कोई मसला, अलग अलग मसाइल, अल्लाह फरमाता जब भी कोई चीज ये लेकर के आते हैं तो हम उसकी अच्छी तफसीर आपको बता देते हैं, यानी कुरान में उसका हुक्म नाजिल हो जाता है, बता देते हैं। अल्लज़ीन युहशरूना अला वुजूहिहिम, ये लोग जो लोग अपने चेहरों के बल जहन्नम की तरफ से इकट्ठे किए जाएंगे, यानी ये वो लोग हैं, युहशरूना अला वुजूहिहिम, जहन्नम की तरफ अपने चेहरों के बल इकट्ठा किए जाएंगे, उलाइका शर्रुम मकानन व अज़ल्लु सबीला, और यही वो लोग हैं, उलाइका शर्रुम मकानन, जो बुरी जगह और बुरा, यानी वादल सबीला, और गुमराह के एतबार से सबसे ज्यादा गुमराह, यानी भटके हुए लोग हैं, यही लोग हैं जो मकाम के एतबार से, दर्जे के एतबार से बुरे हैं, और यही लोग हैं जो रास्ते के एतबार से भटके हुए हैं, जिनको उनके मुंह के बल कयामत के दिन हम चाहे उनको घसीट के लेके जाया जाएगा। या अल्लाह ताला ऐसा भी कि मतलब बाज़ुल्मा ने कहा कि अल्लाह ताला जो पैर पे चलाने पे कादिर है, वो उनको मुंहों के बल भी चलाने पे कादिर, अल्लाह ताला सजा के तौर पर ये भी करेगा, उनके मुंहों के बल उनको जमा करे, इकट्ठा करेगा। ठिकाने के एतबार से कितनी बुरी जगह है, कितना, और ये गुमराही के एतबार गुमराह लोग हैं। वलकद आतैना मूसल किताब व जालना माहु अखाहु हारून वज़ीरा, और यकीनन हमने दिया मूसा अलैहि सलाम को एक किताब, और हमने उसके भाई को उसके साथ उसका वजीर बनाया, वजीर बोझ उठाने वाला, वज़ीर का मतलब बोझ होता है। हमने मूसा अलैहि सलाम को किताब दिया और उनके साथ उनके भाई को भी हमने बना दिया, हारून को क्या बनाया, वजीर बनाया, मतलब उनका बोझ उठाने वाला। फकुल नज़हबा इलल कौम अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, और हमने कहा तुम दोनों जाओ उस कौम की तरफ जिन्होंने हमारी आयतों को झुठला दिया है, फदम्मरनाहुम तदमीरा, तो हमने उन्हें बुरी तरह हलाक कर दिया, यानी उस कौम को। तो कौम नूहिन, और कौम नूह लम्मा कज़्ज़बू रुसुला, जब उन्होंने रसूलों को झुठला दिया, अग़रकनाहुम वजअलनाहुम लिन्नासि आया, तो हमने उन्हें डुबो दिया
और हमने उन्हें लोगों के लिए एक निशानी बना दिया, وَآتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا, और हमने तैयार कर रखा है जालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब, وَعَادًا और قوم عاد بھی, عاد کی قوم, وَثَمُودَ और قوم ثمود, وَأَصْحَابَ الرَّسِّ और वो कुएं वाले, अब ये कौन था, अल्लाह ने कुरान में कहीं बताया नहीं, ये भी कोई बस्ती रही होगी, अल्लाह ने नाम लिया اصحاب الرس, वो कुएं वाले, وَقُرُونًا بَيْنَ ذَلِكَ كَثِيرًا और बहुत से जमाने के लोग भी इसके दरमियान, यानी अल्लाह बता रहा है कि कौम समूद, कौम आद, اصحاب الرس और इसके दरमियान बहुत से जमाने वाले, وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ और हर एक हमने उसके लिए मिसालें बयान की, जितनी बस्तियां गुजरी सब के लिए हमने मिसालें बयान की थी, وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا और हमने हर एक को तबाह कर दिया, बुरी तरह तबाह कर दिया, हमने उनको बताया समझाया, रसूलों को भेजा, नहीं माने, बुरी तरह हलाक कर दी। ये किसके सामने? ये मक्का वालों के सामने बताया जा रहा है, तुम आज अकल रहे हो, नबी को क्या क्या बोल रहे हो, ऐसा पहले हो चुका, देखो, وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ और यकीनन ये लोग आते हैं उस बस्ती पर से, उस बस्ती पर से इनका गुजर होता है, الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ कि जिस पर बरसाई गई थी बुरी बारिश, उस बस्ती पर से ये मक्का वाले गुजरते हैं। कौन सी बस्ती है? वही कौम लूत, जो मुल्क शाम के रास्ते पड़ती थी, और मक्का के लोग जो है साल में जो दो सफर करते थे ठंडी और गर्मी में, तो जब ये सफर करते थे तिजारत के लिए जाते थे तो रास्ते में वो बस्ती पड़ती थी, उसके निशाना सारी चीज अल्लाह कह रहा है इस बस्ती पर से ये आते हैं जिस पे हमने बुरी बारिश बरसाया था, अफलम यकूनु यरौनह, क्या ये लोग उसे देखते नहीं, बल्कानु ला यरजूना नुशूरा, बल्कि मामला यह है कि ये दोबारा उठाए जाने की उम्मीद ही नहीं रखते हैं, ये लोग आखिरत मानते ही कि मरने के बाद दोबारा जिंदगी है, इसलिए ये उन बस्तियों पर से गुजर के चले जाते हैं और देखते गौर नहीं करते। ऐ नबी, जब ये लोग आपको देखते हैं तो आपका मजाक उड़ाते हैं, हाज़ल लज़ी बअथ अल्लाह रसूला, क्या यही वो आदमी है जिसको अल्लाह ने रसूल बना के भेजा है, ऐसा वो अपने में बैठ के आपको देखते हैं तो मजाक उड़ाते हैं और एक दूसरे से बोलते हैं यही है जिसको अल्लाह ने रसूल बनाया, इनकादु लयुदिल्लुना अन आलिहतिना, इनकादा बेशक ये तो करीब था, यानी वो ऐसा बोलते हैं करीब था कि लयुदिल्लुना अन आलिहतिना, कि ये हमको गुमराह कर दे हमारे माबूदों से, लौला अन सबरना अलैहा, अगर हम अपने माबूदों पर पक्के जमे ना होते, अगर हम मजबूती से जमे ना होते, पकड़े ना होते, तब तो अब तक ये हमको गुमराह कर चुका होता। ये ऐसी बातें बोलते हैं, यानी कभी कभी आदमी जिद में, यानी हम जो कर रहे हैं वो सही है, ये लोग अपनी गलती को क्या बोल रहे हैं, अगर हम पक्के जमे नहीं होते अपने माबूदों पर तो अब तक ये हमको गुमराह कर दिया होता। गुमराही किसको बोल रहे थे? रसूल की दावत। आज भी अगर कोई आदमी किसी काम को सदियों से करता चला है आप समझाएं तो वो समझाने वाले को गुमराह बोलता है, ये गुमराह कर रहे हैं, हम इतने जमाने से करते चले आए कभी सुने नहीं, कभी किसी ने बताया नहीं, ये गुमराह कर, ये भी बोलते थे अगर हम जमे ना होते तो गुमराह कर दे, وصوف يعلمون حين يرون العذاب और जल्द ये जान जाएंगे, इनको मालूम हो जाएगा जब ये आजाब देखेंगे, मन अजल सबीला, कौन रास्ते के रास्ते से गुमराह कौन हुआ है, या इनको मालूम हो जाएगा। अराई तमन इतखदा इलाहु हवा, ऐ नबी क्या आपने देखा उस आदमी को जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया, अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद किसको बोलते हैं, जिसकी इबादत की जाए, माबूद जिसकी बात मानी जाए, जिसकी इबादत की जाए, हाँ, तो जो आदमी अपनी ख्वाहिश अपने नफ्स को माबूद बना ले कि जो दिल में आए वही करे, जो ख्वाहिश कहे वही करे, तो माबूद कौन हुआ इसका? अल्लाह नहीं, इसका ख्वाहिश। ऐ नबी क्या आपने देखा जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया, अफअंत तकूनु अलैहि वकीला, क्या आप उसके जिम्मेदार हैं, क्या आप उस पर जिम्मेदार, यानी आपका काम तो पहुंचाना है लेकिन आपकी बात ना मान के जो आदमी अपने ख्वाहिश को अपना माबूद बना लिया है वो आपकी बात नहीं मानेगा, तो अपने अपने ख्वाहिश का गुलाम हो चुका है, अपने नफ्स का गुलाम हो चुका है, तो आप उसके जिम्मेदार नहीं है, हाँ उसको माने चाहे ना माने, आप जिम्मेदार उसके नहीं है। अम तहसबु अन अक्सरहुम यस्मऊना औ याकिलून, या तू गुमान करता है कि वाकई उनके अक्सर सुनते हैं या समझते हैं, क्या ऐसा आप सोचते हैं कि उनकी अक्सरियत जो है सुनती भी है और समझती भी है, इनहुम इल्ला कल अनाम, अल्लाह फरमाता है, और सही बात है मक्का के मुशरिकिन बहुत सारे लोग नबी की बातें सुनते थे, अल्लाह कह रहा है क्या आपको गुमान है कि उनकी अक्सरियत सुनती है और समझती है, लेकिन अल्लाह कह रहा है इनहुम इल्ला कल अनाम, बात यह है कि ये नहीं है मगर जानवर की तरह,
بل هم اضل سبیلا, بلکہ اس سے بھی زیادہ گمراہ ہیں, اس سے بھی زیادہ گمراہ ہیں, جانور سے زیادہ بدتر ہیں. یہ کیا مثال لیکن کی, یہ مکہ کے مشرکین کے اللہ مثال دے رہا ہے کہ اے نبی آپ کیا دیکھ رہے ہیں, سنتے ہیں سمجھتے ہیں, ارے جانور, پھر بھی اللہ نے کہا جانور, جانور کے پاس دیکھیں سننا ہوتا ہے, وہ سنتا ہے لیکن اس کے پاس عقل نہیں ہوتی ہے, صحیح غلط کی تمیز نہیں ہوتی ہے. ہاں اس کو یہ نہیں معلوم کہ یہ میرا اس کھیت میں نہیں چرنا چاہیے, یہ اپنا نہیں, اس کا کام گھاس دیکھا تو جائے گا کسی بھی گھاس, لیکن انسان کے پاس عقل ہے, صحیح غلط کی تمیز ہے, اللہ نے انسان کو دیا ہے. اللہ کہہ رہا ہے یہ لوگ جانور سے بدتر ہے, پھر بھی جانور تو کم سے کم اپنے مالک کو تو پہچانتا ہے. ہاں مالک اگر ڈانٹ دے ایک آواز لگا دے, جانور اگر کسی کے کھیت میں جا رہا ہے ایک آواز تیزی سے لگا دے تو جانور وہاں سے پلٹ آئے, تو کو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہاں ادھر نہیں جانا چاہیے, مالک ڈانٹ رہا ہے. لیکن یہ لوگ جانور سے بدتر ہے, جانور سے بدتر, کہ اپنے مالک کے ڈر کو چھوڑ کے کس کس کو معبود بنا کے رکھا ہے. الم ترى الى ربك كيف مد الظل, کیا تو نہیں دیکھتا ہے, الم ترى الى ربك, کیا تو نے اپنے رب کو نہیں دیکھا, کیف مد الظل, کہ اس نے کس طرح سائے کو پھیلا دیا ہے. سایہ, ہر چیز کا سایہ دنیا میں جو نکلتا ہے, سورج نکلتا ہے تو ہر چیز کا ایک سایہ ہوتا ہے, جب سورج ڈھلنے لگتا ہے, ڈھلنے لگتا ہے تو سایہ ہوتا ہے. کیا دیکھا نہیں تو نے اپنے رب کی طرف کیسے اس نے سائے کو پھیلایا ہے. ولو شاء لجعله, یہاں ایک سائے سے مراد ایک یہ بھی ہے کہ فضل مانے کا سائے سے مراد رات بھی ہو سکتی ہے. ولو شاء لجعله ساکنا, اور اگر اللہ چاہے تو اس کو ٹھہرا دے, روک دے. ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا, پھر ہم نے سورج کو اس پہ دلالت کرنے والا بنایا. اللہ چاہے تو یہ رات کا جو سایہ ہے روک دے, کبھی رات ختم ہی نہ ہو. لیکن اللہ کہتا نہیں, ہم نے سورج کو اس کے بعد دلیل بنا دیا اس پہ, یعنی اب وہ نشانی ایک طرح سے اس پہ نکلتا ہے تو پھر وہ سایہ ختم, رات کا سایہ ختم. ثم قبضنا الینا قبضا یسیرا, پھر ہم نے اسے اپنی طرف سمیٹ لیا, تھوڑا تھوڑا سمیٹ لینا, یعنی وہ رات یا سایہ دنیا کا, ہم اس کو سمیٹتے ہیں. رات سورج آیا, سورج آیا, سورج جیسے نکلنے لگتا ہے دھیرے دھیرے دھیرے, تو رات دھیرے دھیرے سمیٹنے لگتی, لگ رہا ہم نے اس کو سمیٹ لیا. وهو الذي جعل لكم الليل والليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا, اور وہی وہ اللہ جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا لباس, نیند کو بنایا آرام کی جگہ, آرام کی چیز, دن کو بنایا, کیا بنایا, دن کو اٹھنے کے لیے, اٹھ کھڑا ہونے کے لیے, یعنی کاروبار کے لیے. تو دن کو بنایا اٹھنے کے لیے, رات کو بنایا جو ہے لباس, اور نیند بنایا آرام کے لیے. یہ اللہ کی نعمت نشانی ہے. ایک انسان جو ہے لباس, لباس اصل میں ڈھانپ لیتی ہے ہر چیز, انسان کا بدن ڈھانپنے کے لباس, کور کر, تو رات کو اللہ نے لباس بنایا, ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہے, نیند آرام کی چیز ہے, دن میں آدمی کھڑا ہو جاتا ہے کام دھام. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ, وہ اللہ جس نے جو بھیجتا ہے, جس نے بھیجا ہواؤں کو خوشخبری دے کر کے اپنی رحمت کے سامنے. رحمت سے مراد بارش, بارش آتی ہے اس سے پہلے اللہ ہواؤں کو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں خوشخبری دے کے بھیجتا ہے, ہر ایک کو لگتا ہے اب بارش ہوگی. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اور ہم نے نازل کیا ہے آسمان سے پاک پاک پانی, ایک دم جو ہے طہورا, پاک کرنے والا پانی, وہ ایسا پانی ہوتا ہے جس سے آدمی صفائی ستھرائی ہر چیز حاصل کر سکتا ہے, پاک ہو سکتا ہے. کہیں بھی وہ پانی ٹھہرا ہے, سم جو ہے نالے میں ہے, اور نالے ندی کہیں بھی وہ پانی جا کے ٹھہرتا ہے, بالکل آدمی اس سے وضو کر سکتا ہے, نہا سکتا ہے, پاک کرنے والا پانی ہے وہ. لِنُحْيَا بِهِ بَلْدَةً بَلْدَةً مَيْتًا, تاکہ ہم زندہ کریں اسی پانی سے مردہ شہر کو. وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا, اور ہم پلائیں اسی سے جو ہم نے پیدا کیا ہے بہت سارے چوپائے, وَأَنَاسِيَ كَثِيرًا, اور بہت سارے انسان, یعنی وہ پانی جو ہم اسی پانی سے ہم مردہ شہر کو زندہ کر دیتے ہیں, مردہ زمینوں کو زندہ کرتے ہیں, جانوروں کو پلاتے ہیں, انسانوں کو پلاتے ہیں. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا, اور یقیناً ہم نے اسے ان کے درمیان پھیر پھیر کے بیان کر دیا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. ابا اکثر الناس الا کفورا, مگر اکثر لوگوں نے ناشکری کرنے کے سوا کچھ نہیں مانا. ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا, اور اگر ہم چاہیں تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیں. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا, تو نہیں اگر ہم چاہیں تو بھیج دیں, لیکن ظاہر بات ہے جو نہیں ماننے والا نہیں مانے گا.
काफिरीना, तो आप काफिरों का कहा मत माने, ए नबी आप काफिरों का कहा मत माने, तो जाहिद हम भी जिहादन कबीरा, और इनसे आप बड़ा जिहाद करें। और वही वो अल्लाह है जिसने दो समंदरों को मिला दिया है, अल्लाह दो समंदरों को मिलाया है। हाजा अजबुन फुरात, ये मीठा है प्यास बुझाने वाला है, वहाजा मिल्हुन उजाज, और ये नमकीन कड़वा है। दो समंदर, एक कड़वा नमकीन, एक जो है मीठा पानी प्यास बुझाने वाला, अल्लाह कह रहा हमने दोनों को मिला दिया है। वजअला बैनहुमा बरज़खन व हिजरन महजूरा, और हमने उन दोनों के दरमियान एक पर्दा और मजबूत आड़ बना दिया है, दोनों पानी मिलते नहीं। हमने दोनों को मतलब दोनों, आप देखिए कितना अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत, दोनों पानी कभी नहीं मिलते आपस में। तो कई ऐसी जगह है जहां दोनों जो संगम है मिलने की जगह कि दोनों पानी आके वहां मिल जाते हैं, लेकिन फिर भी वो मिक्सअप नहीं होते हैं, वो दोनों के बहने का एकदम रास्ता दिखाई देता है कि हाँ देखो मिले दोनों, लेकिन मिलने के बावजूद आपस में मिक्सअप नहीं होते, वो अलग रहता वो अलग रहता, मिल आपस में चिमटने के बाद भी खलत मलत नहीं होते। अल्लाह अगर हमने उनके दरमियान क्या कर दिया है, हमने एक पर्दा एक मजबूत रुकावट डाल दिया है। वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल माई बशरन, और वही अल्लाह जिसने पैदा किया पानी से इंसान को, वजअलहू नसबन व सिहरा, फिर उसे अल्लाह ने बना दिया उसके नसब खानदान, व सिहरन और ससुराली रिश्ते, यानी अल्लाह ने बनाया इंसान को, उसके दोनों, एक तो नस्बी रिश्ता होता है जो पैदाइशी होता है जब पैदा होता है, और एक ससुराली होता है, तो अल्लाह ने कहा हम ये खानदान बनाए। वह कान रब्बुका क़दीरा, और तेरा रब हर चीज से, तेरा रब कुदरत रखने वाला है। वह याबुदून मिन दुनिल्लाहि मा ला यन्फ़उहुम वला यदुर्रुहुम, और इबादत करते हैं अल्लाह के सिवायसों की जो ना उन्हें नफा दे सके ना नुकसान दे सके। वकान अल काफिरो अला रब्बिही ज़हीरा, और काफिरों और काफिर अपने रब के काफिर जो है हमेशा अपने रब के खिलाफ मदद करने वाला है, काफिर जो होता है वो हमेशा अपने रब के खिलाफ ही दूसरों की मदद करता है। वमा अरसलना का इल्ला मुबशिरन मुबशिरन व नज़ीरा, और नहीं भेजा हमने आपको ए नबी मगर डराने वाला और खुशखबरी देने वाला बना, आपको हमने बशारत देने वाला, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बना के भेजा है। कुल ए नबी आप कह दीजिए, मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन, मैं तुमसे कोई उजरत का सवाल नहीं करता हूँ, इल्ला मन शाअ अन यत्तखिदा इला रब्बिही सबीला, मगर जो चाहे अपने रब की तरफ रास्ता अख्तियार कर ले, मुझे तुमसे कुछ चाहिए नहीं, जो चाहता है मेरी बात माने और अल्लाह के रास्ते की तरफ चलाए। वह तवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, ए नबी आप भरोसा कीजिए उस अल्लाह पर जो जिंदा है, आप जिंदे पर भरोसा कीजिए। कितनी अहम आयत है, भरोसा किस पे करना चाहिए जो जिंदा हो। ए नबी आप जिंदे पर भरोसा कीजिए, कौन अल्लाह, इसको मौत आने वाली नहीं। कुल्लु मन अलैहा फान इल्ला यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, तो मतलब कि हर चीज फना होने वाली है। अल्लाह कह रहा है कि तवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, ए नबी आप उस जिंदे पर भरोसा करें जिसको मौत नहीं आने वाली। मालूम होता है जिसका भरोसा जिंदे पे होता है कितना मजबूत भरोसा होता है। वो सब बिहम्दिही, और आप तस्बीह बयान करें, हम्द बयान करें, आप तस्बीह बयान करें उसकी हम्द के साथ, अल्लाह की तस्बीह बयान करें हम्द के साथ। वो कफा बिही बिज़ुनूबि इबादिही खबीरा, और अल्लाह अपने बंदों के गुनाहों की पूरी खबर रखने वाला काफी है, अल्लाह काफी है अपने बंदों के गुनाहों की खबर रखने के एतबार से। अल्लज़ी खलक़स समावाती वल अर्ज़, जिसने पैदा किया आसमान और जमीन को, और मा बैनहुमा और इसके दरमियान जो कुछ है सब पैदा किया, फिर सित्तति अय्यामिन छह दिनों में, सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर वो बुलंद हो गया अर्श पे। अर्रहमानु रहमान फसअल बिही खबीरा, उसके बारे में जानने वाले से पूछ, खबर रखने वाले से पूछ, रहमान के बारे में जानने वाले से पूछ। जानने वाला कौन है, जाहिर है सबसे ज्यादा जानने वाले अल्लाह के बारे में कौन है, हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के बारे में सबसे ज्यादा बताने वाली किताब कौन सी है, कुरान मजीद। तो रहमान के बारे में अल्लाह कह रहा है सवाल उससे पूछ जो सबसे ज्यादा जानने वाला है। अल्लाह ने अपने बारे में सबसे ज्यादा कुरान ने बताया अल्लाह कैसा है, अल्लाह कैसा है, और नबी ने अपनी उम्मत को बताया। तो हमें अल्लाह के बारे में जानना है तो कुरान पढ़ना पड़ेगा। वइदा क़ील लहुम उसजुदु लिर्रहमान, और जब कहा जाता है उनसे कि सजदा करो रहमान के लिए, कालू अमर रहमान,
कहते हैं कि रहमान कौन है, अनस जो अमरुना वजाद पूरा, क्या हम सजदा करें, क्या हम उसके लिए सजदा करें, अनस जो लिमा तमरुना जिसका तू हमें हुक्म देता है, यानी हम उसे सजदा करें जिसके लिए तू हमें हुक्म देता है, वजाद हम पूरा, और ये बात उन्हें और ज्यादा नफरत ने बढ़ा देती है और नफरत में उबरते चले जाते हैं। तबारक अल्लज़ी जअल फ़िस समाई बुरूजन व जअल फ़ीहा सिराजन व क़मरन मुनीरा, बहुत बरकत वाला है वो अल्लाह, वो ज़ात जिसने आसमान में बुर्ज बनाए, बड़े बड़े बुर्ज बनाए, एक एक सितारा, सितारों के अलग अलग इतने, मतलब एक एक सितारा कितना बड़ा है, बुर्ज का मतलब होता है बड़े बड़े महल, हाँ किले जो होते हैं, बड़े बड़े महल, तो अल्लाह ने आसमान में बुर्ज बनाए, जअल फ़ीहा सिराजन व क़मरन मुनीरा, और इसमें चिराग बनाया, इसी आसमान में अल्लाह ने चिराग बनाया सूरज को, व कमरम मुनीरा और रोशनी करने वाला चांद, वो लज़ी जअला लैल व नहार खिलफतन लिमन अरादा, और वही वो अल्लाह है जिसने बनाया रात और दिन को एक दूसरे के पीछे आने वाला, लिमन अरादा यज़्ज़कर औ अरादा शुकूरा, उसके लिए बनाया अल्लाह ने जो ये चाहता है कि वो नसीहत पकड़े या वो चाहता है कि शुक्र करे, जो शुक्र गुजार बंदा है नसीहत कबूल करने वाला रात दिन में उसके लिए क्या है निशानी। व इबादुर्रहमान, अब यहाँ से अल्लाह के कुछ बंदों की सिफात बयान, इबादुर्रहमान रहमान के बंदों की कुछ क्वालिटी अल्लाह बयान कर, व इबादुर्रहमान अलहूना, और रहमान के वो बंदे, रहमान के कुछ बंदे हैं जो चलते हैं जमीन पर, कैसे चलते हैं, नरमी के साथ, हऊना बहुत नरमी के साथ चलते हैं, खातबहुमुलजाहिलूना कालू सलामा, और जब जाहिल उनसे बात करते हैं वो कह देते हैं कि सलाम सलाम है, यानी सलाम कह के निकल जाते हैं उनसे, बात करते हैं मतलब ये नहीं कि बात करते हैं तो बात ही ना करें, बात करते हैं यहाँ बात से मतलब जाहिल जब उनसे उलझने लगता है बेतुकी बातें और ऐसी ऐसी बातें जो मतलब, तो उनसे उलझते नहीं है लोग, सलाम कह के निकल जाते हैं। दो बातें बताई, अल्लाह की जमीन पर नरमी से चलते हैं, अकड़ नहीं, घमंड नहीं, और जाहिलों से उलझते नहीं, और ये वो लोग हैं जो अपने रब के लिए रातों में जो रब के लिए क्याम करते हैं, देखिए जो लोग रात गुजारते हैं अपने रब के लिए, सुजदा व क्यामा सजदे में और क्याम की हालत में, ये तीसरी सिफत अल्लाह बयान कर रहा है इबादुर रहमान की, कि रात में उनके क्याम और सजदे होते हैं। वल्लिनबाबा, और ये वो लोग हैं जो कहते हैं, यानी दुआ मांगते हैं, अरे हमारे रब हमसे जहन्नम के अजाब को फेर दे, बेशक उसका अजाब तो चिमट जाने वाला है, इन्ना सात मुस्तकर व मुकामा, और वो बहुत बुरी ठहरने की जगह है और एकामत की जगह, यानी बहुत ही बुरी ठहरने वाली जगह जहन्नम है, उससे बचा लें। वल्लज़ीन इज़ा अन्फ़क़ू लम युस्रिफ़ू, और ये वो लोग हैं अल्लाह के बंदे जब ये खर्च करते हैं तो इसराफ़ नहीं करते हैं, फ़ुज़ूल खर्ची नहीं, इसराफ़ नहीं, वलम यक़्तुरू, और ना ही ये बखीली करते हैं, तंगी भी नहीं करते, ना बहुत बखील होते हैं और ना बहुत ज्यादा इसराफ करते हैं। वह काना बैन ज़ालिक क़वामा, और इसके दरमियान बीचों बीच रहते हैं, मोतदिल एतदाल के साथ रहते हैं इसके बीच में। वल्लज़ीन ला यदउना मअ अल्लाह इलाहन आखर, और ये अल्लाह के बंदे वो होते हैं जो अल्लाह के साथ किसी को पुकारते नहीं है, किसी दूसरे को अल्लाह के साथ माबूद नहीं पुकारते। वला यक़्तुलूना नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, और किसी जान को ना हक कतल नहीं करते। वला यज़नून, जो जिना नहीं करते, और जो भी ये सब करेगा वो बहुत ही, यानी जो जिना करेगा तो वो बहुत सख्त गुनाह को मिलेगा। उमय ये फालदा लिखा, जो ये करेगा वो बहुत ही सख्त गुनाह पाएगा। युजाफ लहुल अज़ाब यौमुल क़ियामती, उनके लिए दुगुना अजाब होगा क़ियामत के दिन, डबल अजाब होगा। व यख़लुद फ़ीही मुहाना, और उसमें जलील किया हुआ होगा, जलील किए जाएंगे। इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला सालिहन, और मगर जो तौबा कर ले और ईमान ले आए और अमल सालेह करे, औलाएक युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, अल्लाह ताला इनकी इनके गुनाहों को नेकियों से अल्लाह बदल देगा। तौबा कर लिया, एक ईमान लाया, दो और अमल सालेह, देखिए तीन बातें हैं। पहले तौबा, तौबा मीन्स अपने अपने गुनाह को रोक, स्टॉप, आइंदा नहीं करना, जो गलती कर रहा उसको खत्म, बंद कर, ये तौबा है, यही तौबा है, आदमी वो छोड़ दे। उसके बाद फिर अब ईमान, यानी मजबूत अल्लाह पर, रसूलों पर, रिश्तों पर, अल्लाह की बातों पर, और फिर नेक अमल जारी कर दे, उसकी नेकियों को अल्लाह ताला फरमाता है,
हम गुनाहों को नेकियों से बदल देंगे। وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، اور جو توبہ کرے اور نیک عمل کرے، توبہ نیک عمل، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ سچا رجوع کرنا یعنی گویا کہ جس نے ایسا کیا تو یقیناً وہ اللہ کی طرف یقیناً پلٹنے والا ہے، کہ توبہ کرنے کے بعد نیک عمل کرنا شروع کر دے، یقیناً اللہ کی طرف پلٹنے والا ہے۔ وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّور، اور یہ اللہ کے جو رحمان کے بندے ہیں، رحمان کے بندے وہ ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب یہ بےہودہ کام کے پاس سے گزرتے ہیں تو باعزت گزر جاتے ہیں، کہیں سے جا رہے ہیں بےہودہ کام ہے، کہیں ناچ گانے چل رہے ہیں، کہیں میوزک چل رہی ہے، کہیں کچھ بے حیائی کے کام ہو رہے ہیں، تو وہاں سے عزت کے ساتھ وہاں سے گزر جاتے ہیں، وہاں ٹھہرتے نہیں ہیں، شامل نہیں ہوتے ہیں، عزت کے ساتھ بےہودہ کاموں کے پاس سے گزر جاتے ہیں، جھوٹی گواہی نہیں دیتے کبھی بھی۔ تو یہاں دو باتیں بتائیں، جھوٹی گواہی نہیں دیتے اور عزت کے ساتھ بےہودہ کاموں پر سے گزر جاتے ہیں۔ والذین اذا ذکروا بآیات ربہم، اور یہ وہ لوگ ہیں رحمان کے بندے جب ان کے رب کی آیتیں نصیحت کی جاتی ہیں، یا جب ان کے رب کی آیات ان کے سامنے نصیحت کی جاتی ہے، لم یخروا علیہ صم و عمیانہ، تو یہ بہرے اور گونگے، اندھے اور بہرے بن کے گرتے نہیں ہیں۔ جب بھی ان کے سامنے رحمان کی کوئی نصیحت کی جاتی ہے، رب کی نصیحت کی جاتی ہے، تو یہ اندھے اور بہرے بن کے نہیں گرتے ہیں، جیسے مشرکین مکہ ہیں۔ ایسے یہ نہیں کہ مطلب اندھے بہرے بن جائیں، سنتے ہیں تو سننے کے بعد اس کو قبول کرتے ہیں۔ اندھے ایسا نہیں کہ مطلب دیکھتے نہیں حق سچائی، تو مطلب یہ مشرکین کی طرح اندھے بہرے نہیں ہوتے۔ والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اور یہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو کہتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، ربنا اے ہمارے رب، ہب لنا من ازواجنا، تو ہم عطا کر ہمارے لیے، عطا کر ہمارے لیے ہماری بیویوں میں سے، ہماری اولاد میں سے، کیا کر، ہب لنا، بنا دے، یعنی ہم کو عطا کر ہماری بیوی اور ہماری اولاد میں سے، قرۃ اعین، آنکھوں کے لیے ٹھنڈک، یعنی ہمیں عطا کر ہماری بیوی ہماری اولاد میں سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر، ہماری بیوی کو، ہماری اولاد کو، ہماری بیویوں کو، اولاد کو، ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنا دے۔ بہت ہی جامع دعا ہے، دونوں کو کرنا چاہیے، عورت کو بھی کرنا چاہیے، مرد کو بھی کرنا چاہیے۔ وجعلنا للمتقین اماما، اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ امام کا مطلب رہبر، اغوا، جس کو دیکھ کے لوگ چلیں۔ تو اے اللہ ہم کو متقی، تقوی میں اتنا ہم کو تقوی دے دے، ایسا پرہیزگار بنا دے کہ بعد میں آنے والے لوگ ہمارے تقوی کو دیکھ کے ہم کو دیکھ کے چلیں۔ امام بنا دے ہم کو تقوی میں، کہ لوگ ہم کو ہمارے تقوی میں ہم کو رہبر جانے، ایسا ہم کو بنا دے۔ کتنی جامع دعا ہے، اور یہ کرنا چاہیے، آنکھوں کی ٹھنڈک۔ اولئک یجزون الغرفۃ، یہی وہ لوگ ہیں جن کو بدلہ دیا جائے گا، کیا بدلہ، غرفۃ، ایسے کمرے، یعنی جنت میں ایسے بالا خانے، بما صبروا، جو انہوں نے صبر کیا، یعنی ان کا بدلہ بالا خانے ہیں جنت میں، جو ان کو جگہ دی جائے گی، بالا خانے جیسے ایک انسان کے پاس ہوتے ہیں، بڑے بڑے کمرے اور بڑے بڑے، جو تو وہی مثال ایک دی جا رہی ہے، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، ان کو بدلہ دیا جائے گا بالا خانے، جو انہوں نے صبر کیا تھا۔ ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما، اور ان کا استقبال کریں گے، یلقون فیہا، اس میں جنت میں ان کا استقبال کریں، کیسا، تحیۃ وسلاما، دعا اور سلام کے ساتھ، تو دعا اور سلام کے ساتھ جو ہے ان کو، ان کے سامنے پیش کی فرشتے، جو بھی ان سے ملے گا، یلقون، مطلب سامنے ملنے والے کو جو ہے ایک دوسرے کو دعا دینا، تو ان کو جو ہے جنت میں ایک دوسرے کا استقبال جو کریں گے وہ اس میں دعا اور سلامتی کے ساتھ، السلام سلام، اس طرح سے جنت میں ہوگا۔ خالدین فیہا حسنت مستقر و مقام، ہمیشہ اس میں رہیں گے، حسنت مستقر و مقام، وہ ٹھہرنے اور رہنے کی اچھی جگہ ہے، بہت ہی اچھی جگہ ہے، ٹھہرنے کے اعتبار سے، رہنے کے اعتبار سے۔ قل ما یعبؤ بکم ربی، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ ما یعبؤ بکم ربی، میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے، ما یعبؤ بکم ربی، تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے میرے رب کو، لولا دعاؤکم، اگر تم نہ پکارو اسے، اگر تم اسے دعا نہ کرو، اگر تم پکار، اگر تم لولا دعاؤکم، اگر تمہارا پکارنا نہ ہو، تمہارا پکارنا نہ ہو، فقد کذبتم فسوف یکون لزاما، یقیناً تم نے جھٹلا دیا، فسوف یکون لزاما،
तो अनकरीब या जल्द चिमट जाने वाला अजाब होगा, चिमट जाने लिजामा लाजिम, चिमट जाने वाला अजाब इनको होगा, अनकरीब जल्दी होगा। तो यहां कहा जा रहा है कि कोई आदमी अगर अल्लाह को नहीं पुकारता है तो उसको अल्लाह की कोई अल्लाह ताला को उसकी परवाह नहीं है, कोई परवाह नहीं। अल्लाह को बंदा अगर अल्लाह की इबादत नहीं करता है, ना करे, उससे अल्लाह की बादशाहत में बड़ाई में ना कोई कमी हो सकती है, और बहुत ज्यादा इबादत करे तो अल्लाह की शान में कोई इजाफा नहीं हो सकता है। अल्लाह को कोई परवाह नहीं है। अगर तुम झुटला दियो तो अल्लाह ताला तुमको चिमटने वाला अजाब देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तौसीन मीम, तिलक आयातुल किताबिल मुबीन। ये अब जो है सूरह जो शुरू हो रही है, ये सूरह शोरा है। शोरा ये शायर का प्लूरल है, शोरा जो हम जानते हैं अपने अल्फाज में बोलते हैं शायर, तो ये जो है इसका इसका जो प्लूरल है शोरा, शायर का प्लूरल शोरा। तो इस सूरह में जो है ये अल्फाज आए हैं शोरा के, और अल्लाह ताला ने अपने नबी के ताल्लुक से जो लोग नबी को शायर बोलते थे, अल्लाह ने उसका जवाब दिया, रद्द किया है कि असल शायरी क्या है, शायर कौन होता है, और ये नबी का जो कलाम, ये जो अल्लाह का कलाम है जो नबी पेश कर रहे हैं, ये क्या है। तो अल्लाह ने तो इसलिए इसमें इसका इस सूरह का नाम सूरह शोरा है। तौसीन, इस सूरह में बहुत छोटी छोटी आयतें आएंगी, और इसमें भी नबियों के बहुत सारे अंबिया के जिक्र आएंगे बतौर नसीहत और दलील मक्का वालों के लिए। तौसीन मीन हुरूफ मुकत्तात है। तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन, ये वाज़ह किताब की आयत है, एकदम खुली हुई वाज़ह किताब की आयत है। लअल्लका बाख़िउन नफ्सका अल्ला यकूनू मुमिनीन, शायद आप अपने आप को हिला अपने नफ्स को हिलाक कर डालेंगे अगर ये लोग ईमान ना लाएं। अल्लाह अपने नबी को तसल्ली दे रहा है, नबी ये लोग ईमान नहीं अगर लाए क्या अपने आप को हिलाक कर देंगे, आप रात दिन गमगीन, हमेशा आपके दिल में एकदम गम भरा रहता है, सीना घुटता है, अगर ये लोग ईमान नहीं लाएंगे तो क्या आप अपने आप को हिलाक कर डालेंगे। इन नशा नुनज़िल अलैहिम मिनस समा आयतन फज़ल्लत आनाकुहुम लहा खाज़ईन, और अगर हम चाहें तो उन पर आसमान से कोई निशानी उतार दें, हम चाहें तो इनके ऊपर आसमान से कोई निशानी उतार दें, फज़ल्लत आनाकुहुम लहा खाज़ईन, तो इनकी गर्दनें उसके लिए झुक जाएंगी, इनकी गर्दनें उसके लिए नीचे झुक जाएंगी। अल्लाह अगर हम कर सकते हैं, लेकिन जो ये लोग मुतालबा कर रहे हैं ऐसा करो ऐसा करके देखो, हम कर सकते हैं, कोई निशानी आसमान से ला के दिखा सकते हैं, इनकी गर्दनें झुक जाएंगी देखने के बाद, कोई भी आदमी अजाब देखने के बाद तो मानेगा ही, गर्दनें झुक जाए कोई चारा नहीं होगा। लेकिन अल्लाह कहता है कि भाई जाहिर बात है ऐसा देखना और उसके बाद मानने कोई फायदा नहीं है, फिर ईमान बिल गैब और आंखों से देख कर मानना दोनों में क्या फर्क रह जाएगा। उमा आती है मिन ज़िक्र मिन अर्रहमान, और नहीं आती है उनके पास रहमान की जानिब से कोई नई नसीहत, इल्ला कानु अन्हु मुरिज़ीन, मगर इनका हाल यह है कि ये मुंह मोड़ने वाले होते हैं। फ़क़द कज़्ज़बू फ़सयातीहिम अम्बाउ मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, यकीनन झुटला दिया उन्होंने, फ़सयातीहिम अम्बाउ मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, तो जल्द ही उस चीज की खबर आ जाएंगी जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे, यानी जो ये मजाक उड़ाते हैं उसकी खबर जल्दी इनके पास आ जाएगी, जल्दी खबर आएगी मतलब अजाब आएगा। अवलम यरो इलल अर्द कम अम्बतना फीहा मिन कुल ज़ौजिन करीम, क्या ये नहीं देखते जमीन की तरफ, जमीन की तरफ ये देखते हैं कि हमने उसमें कितनी चीजें हैं, हर उम्दा किस्म से हमने उगाया है, हर उम्दा किस्म से हमने नबातात इस जमीन में हमने उगाए, लोग जमीन को देखते नहीं। इन फी ज़ालिका लआयतन, इसमें निशानियां हैं, निशानियां लआया, इसमें एक निशानी है। उमा काना अक्सरहुम मुमिनीन, लेकिन इनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं है। कि एक आदमी अपने जमीन पे देखे नबातात हर चीज को देखे जितनी चीजें हैं, अल्लाह की कुदरत दिखाई देती है, लेकिन अल्लाह कहता अक्सरियत मानने वाली। वह इन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक तुम्हारा रब वही गलबे वाला और रहम करने वाला है, रहम करने वाला है मतलब गलबे वाला है कि जब चाहे इनको हिलाक कर सकता है, पहले बस्तियों को हिलाक किया, रहम वाला ये कि इनको ढील दे के रखा है, अजाब नहीं दे रहा है। वही नाद रब्बु का मूसानी अतिल कौम अज़्ज़ालिमीन, और जब फिर रब ने पुकारा आवाज दी मूसा अलैहिस्सलाम को, अनीतिल कौम अज़्ज़ालिमीन, कि तू जालिम लोगों के पास जा, कौम फिरऔना फिरौन की कौम, अला यत्तकून, क्या वो डरते नहीं। काल रब्बी इन्नी अखाफ अन युकद्दिबून, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे रब
मुझे डर है कि वो लोग मुझको झुटला देंगे। वयज़ीक़ु सदरी, और मेरा सीना तंग है। वला यंतनिकु लिसानी, मेरी जबान नहीं चल रही है। फअर्सिल इला हारून, तो तू भेज दे हारून की तरफ, ये पैगाम हारून के पास भेज दे। जबान नहीं चलती, जाहिर बात है फिरौन के पास जाना है, और वहां से एक जुर्म करके भागे थे मूसा अलैहि सलाम से, गलती हो गई थी। अब जाहिर बात है वहां जाएंगे तो एक तरह सीना तंग हो रहा, जबान चल नहीं रही उसके पास बात करना। तो अल्लाह वलहुम अलैया ज़म्बुन, इसलिए कह रहे हैं वलहुम अलैया ज़म्बुन, और उनका मेरे ऊपर एक गुनाह है। आखाफ़ अन यक्तुलून, मुझे डर है कि वो मुझे कत्ल कर देंगे। अल्लाह ने कहा हरगिज़ नहीं। फज़हबा भी आयातिना इन्ना माअकुम मुस्तमीउन, तुम दोनों जाओ हमारी आयतों के साथ, बेशक हम तुम्हारे साथ खूब सुनने वाले हैं। तुम जाओ, जो तुम्हारी बात होगी हम सुनेंगे। फातिया फिरऔन फकूला इन्ना रसूल रब्बिल आलमीन, वो दोनों फिरौन के पास आए और कहा कि हम रब्बुल आलमीन के रसूल हैं। अन अरसिल माना बनी इसराइल, और तू भेज दे हमारे साथ बनी इसराइल को। قال الم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين, फिरौन ने क्या कहा जब मूसा अलैहि सलाम ने दावत दिया उसके सामने, तो फिरौन अपना एहसान याद दिला रहा है और उनको उनके मकसद से हटाना चाह रहा है। قال उसने कहा अलम नुरब्बिक फीना وليدا, क्या तेरी परवरिश हमने अपने दरमियान नहीं किया है जब तू छोटा बच्चा था। ولبثت فينا من عمرك سنين, और तू अपनी उम्र का कई साल हमारे दरमियान यहाँ ठहरा था, हमारे पास तो कई साल अपनी उम्र का यहाँ रह चुका है, और तेरी परवरिश मैंने बचपन में नहीं की है। वो फालता फालता कल्लती फालता वांता मिनल काफिरीन, और फिर तूने वो काम किया जो तूने किया, और तू नाशुकरों में से है। तुमको पाला पोसा बड़ा किया, जिंदगी अपनी उम्र के इतने हिस्से यहाँ गुजारे, और फिर तू हमारे ही एक आदमी को जो है मार के चला गया, कितना बड़ा नाशुकरा है तू। काला फालतू आई दम वना मिनीन, मूसा सलाम ने कहा कि हाँ मैंने वो काम किया, जब मैंने वो काम किया तो मैं खताकारों में से था, खताकारों में से हूँ, यानी मुझसे खता मतलब मिस्टेक, मैंने जानबूझ के नहीं किया है। हाँ मैंने वो काम किया, लेकिन वो काम मैं खताकार हूं, लेकिन वो मैंने जानबूझ के नहीं किया है, मारने के लिए नहीं किया था। तो वही कह रहे हैं कि वाल कहते हैं ना हर जगह गुमराह नहीं होता, ये मतलब खता मिस्टेक के माने में भी होता है। तो कहा कि जो है मैंने वो काम किया, जब मैंने किया वो तो अना मिनद्दालीन, और मैं खताकारों में से हूँ। फरअतु मिनकुम लम्मा खिफ्तुकुम, फिर मैं तुमसे भाग गया जब मुझको तुमसे डर लगा। फवहबा ली रब्बी हुक्मन, तो मेरे रब ने मुझे अता किया हुक्मन, हुक्म हिकमत। वजअलनी मिनल मुरसलीन, और मुझे उसने बना दिया रसूलों में। मैं यहां से भाग गया, फिर अल्लाह ने मुझको हिकमत दिया और रसूलों में से मुझे बना दिया। वतिल्का निअमतुन तमन्नुहा तमन्नुहा अलैया अन अब्बता बनी इसराइल, और ये कोई एहसान है, यानी कोई ये नियमत का एहसान है कि तू बनी इसराइल को अपना गुलाम बना के रखा है, यानी तेरी जो तूने एहसान किया मेरे ऊपर। ठीक है, कोई मसला नहीं, तुम्हारे दरमियान मैंने पला बड़ा, तूने मेरी परवरिश किया, तो नेमतुन तमन्नु अलैया, तुम्हारी नेमत है जो तूने एहसान किया हमारे ऊपर, तो इसका मतलब थोड़ी कि तुम बनी इसराइल को गुलाम बना के रखो। तुमने हमारे साथ एहसान किया ठीक है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम बनी इसराइल को अपना गुलाम बना के रखो। काला फिरऔन वमा रब्बुल आलमीन, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दे दिया उसको, तो उसने कहा हमारा रब्बुल आलमीन कौन है। قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आसमानों का जमीन का इसके दरमियान जो कुछ है उसका रब है, अगर तू यकीन करने वाले हो तो। قال لمن حوله ولا تستمعون, फिरौन ने अपने सारे हवारी मवारी जो इसके दरमियान इर्द गिर्द बैठे थे, उसने फिरौन ने कहा अपने सारे इर्द गिर्द लोगों से, क्या तुम सुनते हो, क्या तुम सुन नहीं रहे हो, अल्लाह तस्मा, क्या तुम सुनते नहीं। जैसे एक आदमी बोलता, अरे भाई तुमने सुना क्या बोला इसने, अपने सारे हवारी मुआरी से क्या बोला, क्या तुम सुन नहीं रहे हो क्या बोल रहा है ये। काल रब्बुकुम, मूसा सलाम अपनी बात कंटिन्यू कर रहे हैं, काल रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुम अल अव्वलीन, उसी आसमान जमीन का रब नहीं है, बल्कि वो तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे बाप दादा जो पहले गुजरे उनका भी रब है। काल इन्ना रसूलकुम अल्लज़ी उरसिला इलैकुम लमजनून, कहा निफ्रौन ने कि बेशक तुम्हारा रसूल जो भेजा गया है तुम्हारी तरफ, लमजनून जरूर पागल है, एकदम जरूर पागल है, लमजनून मजनून है। फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कहा, मजनून। कहा रब्बुल मशरिक वल मग़रिब, मूसा अलैहिस्सलाम अभी अपनी बात जारी है, तो क्या बोल रहा है उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे। कहा रब्बुल मशरिक वल मग़रिब वमा बैनहुमा, उसने रब्बुल आलमीन पूछा था कौन है। मूसा अलैहिस्सलाम ने तीन बात,
जमीन व आसमान इसके दरमियान हर चीज का रब। नंबर दो, तुम्हारा तुम्हारे बाप दादा जो पहले गुजरे उनका भी रब। तीन, काल रब्बुल मशरिक वल मगरिब वमा बैनहुमा, कहा कि वो मशरिक और मगरिब का भी रब है, उसके दरमियान जो कुछ है, ईस्ट से लेके वेस्ट, मशरिक मगरिब, इसके दरमियान जो कुछ, इसका भी रब वही है। इन कुंतुम ताकिलून, अगर तुम्हारे पास अकल है, अगर तुम समझते हो तो। قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين, फिरौन ने कहा अगर तूने बनाया मेरे अलावा किसी और को माबूद तो मैं तुझे कैदी होने वालों में से बना दूंगा, तुझे जरूर बना दूंगा उन लोगों में से जो कैद खाने में रहते हैं, मैं तुमको कैदियों में शामिल कर दूंगा। قال أولو جئتك بشيء مبين, कहा कि क्या अगर मैं तुम्हारे पास कोई खुली निशानी, कोई खुली चीज लेकर के वाजे करूं, यानी अगरचे मैं तुम्हारे पास कोई खुली हुई चीज या निशानी लेकर के आऊं, अवलो जी तू कभी शय मुबीन, अगरचे तेरे पास कोई वाजे चीज ले आऊं तब भी तू ऐसा करेगा। قال فأت به إن كنت من الصادقين, उसने कहा ठीक है ले आ अगर तू सच्चों में से है। فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين, तो डाल दिया अपनी आशा को तो ये एकदम वाजह अजदहा बन गया, सुबान बहुत बड़ा सांप जो होता है, सुबान मुबीन बहुत वाजह अजदहा बन गया। वनजअ यदहु फइज़ा हिया बैज़ाउ लिन्नाज़िरीन, और निकाला अपने हाथ को तो ये एकदम वाह चमकता हुआ देखने वालों के लिए। क़ाला लिल्मलै हौलहु, उन्होंने अपने सारे इर्द गिर्द लोगों से सरदारों से कहा, क़ाला लिल्मलै हौलहु इन्न हाज़ा लसाहिरुन अलीम, अपने सरदारों से कहा जो उसके इर्द गिर्द बैठे थे कि ये तो बहुत ही माहिर जादूगर है। क्या है? बहुत ही माहिर जादूगर। यूरिद अन युखरिजकुम मिन अर्दिकुम बिसेरिही, ये चाहता ये है कि तुमको तुम्हारी जमीन से निकाल दे। फमाज़ा तअमुरून, तो तुम क्या हुक्म देते हो? अपने सरदारों से मशवरा किया, क्या बोलते हो तुम, तुम्हारा क्या हुक्म है, क्या मशवरा तुम्हारा? कालू अर्ज वाखा, उन लोगों ने कहा इसको और इसके भाई को छोड़, इसके मामले को पोस्टपोन कर। वह बहस फिल मदाइन हाशरीन, और तू भेज शहरों में जमा करने वाले लोगों को, हाशरीन जमा करने वाले भेज शहरों में, तू भेज सारे जमा करने वाले जितने जादूगर सबको जमा। या तू कभी कुल सहारिन अलीम, वो आएंगे तेरे पास हर बड़ा जादूगर जो बहुत माहिर फन हो उसके साथ आएंगे, तेरे पास आएंगे हर बड़ा जादूगर लेकर के और जो बहुत ही माहिर होगा। फजुमिया सहरतु, तो सारे जादूगर जमा किए गए, लिमिकात योम मालूम, एक मुकर्रर दिन के वक्त पर। अब वो पहले हम पढ़ के आए हैं सूरह फाहा में यौमुज़्ज़ीना का दिन कौन सा था, यौमुज़्ज़ीना उनके जीनत का कोई दिन था, तो अल्लाह कह रहा एक मुकर्रर दिन के वक्त को जमा हुए। वकील अलिन्नास हल अंतुम मुज्तमिऊन, और कहा गया लोगों से भी क्या तुम जमा होने वाले हो, लोगों से भी कहा गया क्या तुम्हें तुम भी आओ। لَعَلَّنَا نَتَّبِعُ السَّحَرَةَ إِنْ كَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ, शायद हम उन जादूगरों के पैरोकार बन जाएंगे अगर ये गालिब आ जाए, अगर आज ये जादूगर जीत गए गालिब आए तो हम इन्हीं के पैरोकार इन्हीं के पीछे चलने वाले बन जाएंगे। इससे मालूम होता है कौम कितनी अंधी थी, जादूगर की पूजा कर यानी जादूगर के पीछे पीछे लग जाएंगे अगर ये गालिब आ जाएंगे। فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ قَالُوا لِفِرْعَوْنَ, जब जादूगर आ गए, قَالُوا لِفِرْعَوْنَ, फिरौन से उन लोगों ने कहा कि क्या बेशक हमारे लिए अजर बदला है अगर हम गालिब आ गए, हमारे पास हमारे लिए बदला है, इन्ना लना लअजरन इन कुन्ना नहनुल गालिबीन, अगर हम जीत गए तो बदला मिलेगा। قال نعم وإنكم إذًا لمن المقربين, हाँ, फिरौन ने कहा हाँ बेशक तुमको तुम तब तो हमारे करीब लोगों में से हो गए, बिल्कुल हमारे जो करीब लोग रहते हैं जिनसे हम मशवरा करते रहते हैं उनमें तुम्हारा शुमार होगा। قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون, موسى علیہ السلام ने उनसे कहा तुम डालो जो तुमको डालना है। فألقوا حبالهم وعصيهم, तो उन्होंने डाला अपनी लाठियों को और अपनी रस्सियों को, अपनी रस्सियों को अपनी लाठियों को डाला। وقالوا بعزة فرعون, और उन्होंने कहा फिरौन के इज्जत की कसम, जब उन्होंने लाठी रस्सी डाला तो कसम किसकी खाई, फिरौन की, वही रब अपने आप को रब्बुल आला कहता था तो उन्होंने फिरौन के इज्जत की कसम खाई, कहा फिरौन के इज्जत की कसम, इन्ना लनहदुल गालिबून,
बेशक आज हम ही गालिब आने वाले, हम ही गालिब होने वाले। फअल्का मूसा आसा, तो डाल दिया मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी आसा, सईदा ही तलकफ मा याफिकून, तो वो निगल रही थी जो कुछ वो झूठ बना रहे थे, जो कुछ वो झूठ बनाए थे, सब जादूगरी सबको निगल गया। फअल्किया सहरतो साजिदीन, सारे जादूगर सजदे में गिर गए। कालू रब आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, उन्होंने कहा कि हम ईमान ले आए रब्बुल आलमीन पर, रब मूसा व हारून, जो मूसा और हारून का रब है। قال آمنتم له قبل ان اذن لكم, कौन ने कहा क्या तुम ईमान ले आए इस पर इससे पहले कि मैं तुमको इजाजत दूं। انه لكبيركم الذي علمكم السحر, बेशक ये तुम्हारा बड़ा है जिसने तुमको जादू सिखाया है। فلسوف تعلمون, तुम जल्द जान लोगे। لو قطعت ايديكم وارجلكم من خلاف, तुम्हारे हाथ पांव में उल्टे काटूंगा। ولو اسلمنكم اجمعين, और तुमको जरूर मैं सबको सूली कर दूं, सूली चढ़ाऊंगा। قالوا لا غير, उन्होंने कहा लाजर, कितनी डेरिंग आई है, कालू लाजर लाजर, कोई बात नहीं, इजाजे बोलना कोई बात नहीं, कोई नुकसान की बात नहीं। इन्ना इला रब्बिना मुनकलिब, हम तो अपने रब की तरफ पलटने वाले हैं। इन्ना नतमौ अन यगफिरा लना रब्बुना खताया, हम तो इस लालच में हैं कि हमारा रब हमारी खताओं को माफ कर दे। अन कुन्ना अव्वलल मुमिनीन, और ये कि हम सबसे पहले ईमान वाले बन जाए, सबसे पहले ईमान वाले यानी फिरौन की कौम में सबसे पहले ईमान वाले हम। वह अवहैना इला मूसा अन असर बि इबादी इन्नकुम मुत्तबऊन, और हमने वही किया मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ कि आप रात में हमारे बंदों को लेकर निकल जाएं और बेशक आपका पीछा किया जाएगा। फअरसला फिरऔन फिल मदाइन हाशिरीन, फिरौन ने शहरों में जमा किया, शहरों में भेजा लोगों को जमा होने के लिए। इन हाउला लसिरज़मतुन क़लीलून, और फिरौन ने कहा कि ये तो एक थोड़ी सी जमात है। सारे लोगों को जमा किया फिरौन ने, सारे दरबारी फौज जितने थे सब, किस लिए, मूसा अलैहिस्सलाम को पकड़ने के लिए। मूसा अलैहिस्सलाम रात रात निकले थे, उसने क्या किया पता चला, तो पूरी रात में सबको जमा किया। और क्या सब जमा जब हो गए, सब लोग इकट्ठा हो गए, तो क्या कहा, इन हाउलाई लशिरज़मतुन क़लीलून, ये यानी मूसा अलैहिस्सलाम, ये तो थोड़े से लोग हैं, थोड़ी सी जमात है। वह इन्नहुम लना लगाइज़ून, और बेशक उन्होंने हमें गुस्सा दिलाने वाले हैं, यानी इन्होंने हमको बहुत गुस्सा दिलाया। इन्नहुम लना लगाइज़ून, बेशक उन्होंने हमारे लिए बहुत गुस्सा दिलाया उन्होंने। वह इन्ना लजमीउन हाजिरून, और बेशक हम सब चौकन्ना रहने वाले हैं, होशियार रहने वाले लोग हैं। हम अपनी कौम के सामने वो सबको तैयार कर रहा है साथ में जाने के लिए कि इन्होंने हमको गुस्सा दिलाया है, और हम भी ऐसे नहीं है, हम भी बदला लेने के लिए चौकन्ना रहते हैं। हम भी वो इन्ना लजमीउन हाजिरून, और हम भी होशियार और चौकन्ना रहने वाले हैं। अखरजनाहुम मिन जन्नाति व उयून, अल्लाह कह रहा है फिर हमने उन्हें उनके बागों से, उनके चश्मों से उनको निकाला। वो कुनूज़ व मकाम करीम, उनके खजानों और उमदा जगहों से उनको निकाला। कज़ालिका, ऐसे ही हुआ। औरसनाहा बनी इसराइल, और हमने उसका वारिस बना दिया बनी इसराइल। वो मिस्र, वहां से हमने सबको निकाला, एक एक सब निकले अपने उन बागों से अच्छे, यानी अपने जो खुशहाली उनके पास थे, सारे सरदार उनके बड़े बड़े सब निकले और चले। साफ को अल्लाह कह रहा है हमने उस जमीन का किसको बना दिया वारिस, बनी इसराइल। अब यहाँ पर अल्लाह कह रहा है फअतबअूहुम मुशरिकीन, तो उन्होंने पीछा किया। फअतबअू, तो उन्होंने पीछा किया उनका, मुशरिकीन, सूरज निकलते ही। अब रात भर, रात में तो निकले थे मूसा अलैहिस्सलाम सबको जमा करते करते, सब सुबह हो गई, तो सूरज निकलते ही उन्होंने पीछा किया। मलम्मा तरा अल जमानी काला असहाब मूसा इन्ना लमुद्रकून, जब दोनों जमातों ने एक दूसरे को देखा, पीछे फिरौन आ रहा है, आगे कौन जा रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल। जब दोनों ने एक दूसरे को देख लिया, आला असहाब मूसा इन्ना लमुद्रकून, मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने कहा कि बेशक हम पकड़े गए। अब उनको यकीन हो गया अब हम पकड़े जाएंगे। क्यों, सामने दरिया थी, सामने दरिया और पीछे दुश्मन, रास्ता नहीं। तो उन्होंने क्या कहा, इन्ना लमुद्रकून, अब तो पकड़े गए, बहुत भाग रहे थे ना। एक तो फिरौन वैसे भी इतना दिनों इतना जुल्म करने वाला जालिम, तो इसके खौफ से हम बच बचा के निकले थे। अब अगर पकड़ेगा तो फिर क्या हाल करेगा, जाहिर है क्या हाल करे। अब बताइए कि मतलब एक इतना खौफ रहा होगा, उतना डर, अब तो पकड़े गए, यानी अब पकड़े जाएंगे तो अब क्या सजा देगा। आप देखिए अभी तक तो इतना जुल्म कर चुका है, सदियों सालों से क्या होता चला आया है, तो अब कह रहे पकड़े गए। लेकिन अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को जुमला देखे, कल्ला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कल्ला, हरगिज़ नहीं, नहीं पकड़े गए।
इन्ना मैया रब्बी सयहदीन, बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो मुझको रास्ता देगा। इसको तवक्कुल कहते हैं, इसको यकीन कहते हैं। एक बंदा वाकई जिंदगी में जब वो अल्लाह के तवक्कुल से भरा होता है उसका दिल, तो ऐसे मुश्किल हालात जहां दिख रहे हैं रास्ता नहीं है, लेकिन एक मोमिन बंदे का जुमला क्या निकल रहा है, हरगिज नहीं, नहीं पकड़े गए। वो लोग बोल रहे हैं पकड़े गए, और हकीकत में दिख भी रहा है पकड़े गए, पीछे दुश्मन आगे समंदर, तो क्या जाएंगे। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम का जुमला यही तौहीद वाले का जुमला होता है, मोमिन का जुमला, कल्ला हरगिज नहीं, नहीं पकड़े गए, बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो रास्ता देगा। इसके उलमा ने इतनी बातें की बताई हैं कि एक मोमिन जुमला, एक मोमिन बंदे का जो अल्लाह पर यकीन होता था, तवक्कुल होता है ना, कि अगर सामने दिख रहा है कि अब कुछ होने वाला नहीं है, फिर भी मोमिन बंदा इतना यकीन होता है नहीं अल्लाह चाहेगा तो होगा, डॉक्टर बोल दे जाओ अभी कुछ होने वाला नहीं, लेकिन नहीं अल्लाह चाहे तो होगा। क्यों, सामने कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन अल्लाह सबब का पाबंद नहीं है। जहां सारे असबाब टूट जाते हैं वहां से अल्लाह की मदद शुरू होती है, वहां आगे अल्लाह की मदद शुरू होती है। एक सहारा, मूसा का जुमला देखिए, कल्ला हरगिज नहीं, ना पावरफुल जुमला है, मेरा रब मेरे साथ है वो रास्ता देगा। अवहैना इला मूसा, हमने वही किया मूसा अलैहि सलाम की तरफ, अनादरी ब्यासाकल बहर, अनादरी ब्यासाकल बहर, समंदर पे अपनी लाठी मारो, फन फलका फकाना कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अजीम, फन फलका, तो फट गया वो, समंदर पे लाठी मारो फट गया, और वो फकाना कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अजीम, तो वो हर टुकड़ा पहाड़ की तरह हो गया। बीच में मारा तो दोनों तरफ जब पानी रुका तो हर टुकड़ा इधर वाला भी इधर वाला पहाड़ की तरह खड़ा हो गया, कत्तौदिल अजीम, एक बड़े पहाड़ की तरह। आप तसव्वुर कर इमेजिन कि मतलब वो जो लोग थे ना मूसा अलैहि सलाम के साथ में, उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि मतलब पहाड़ की तरह दोनों तरफ के हिस्से खड़े हो गए। वह अजलफना तमल आखरीन, और वहीं हमने दूसरों को करीब, दूसरों को हम करीब ले आए, ये लोग निकल गए और दूसरे पीछे जो आ रहे थे फिरौन अल्लाह करा, उनको हम करीब ले आए। वह अंजयना मूसा व मम्माहू अजमईन, हमने निजात दे दिया मूसा उनके साथियों को, सब के सब को। सुम्मा अग्रकनल आखरीन, और फिर हमने डुबो दिया दूसरों को, दो लोग थे, एक को निजात दिया दूसरे को डुबो दिया। इन फी ज़ालिक लआया अल्लाह, अभी देखिए ऐसे हर नबी के वाक़े के बाद ये बात आती है, इन फी ज़ालिक लआया, बेशक इसमें नसीहत है। ये मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़िया, ये फिरौन, कितनी सबक है इसमें। देखिए हर जगह जहां मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़िया आता है कोई ना कोई नई बात आई, देखिए यहाँ भी कई नई बातें आई, चाहे मूसा अलैहिस्सलाम का तवक्कुल का जुमला हो, ना यकीन कि रास्ता दिख नहीं रहा है, लेकिन मोमिन का यकीन नहीं रास्ता अल्लाह देगा। दूसरे ये कि फिरौन का घमंड, ये तो थोड़े से लोग हैं, यानी इतना तकब्बुर था उसको कि हम तो जब चाहे पकड़ लें इनको, घमंड को अल्लाह कैसे तोड़ देता है। तो ये जो है इन्ना फी ज़ालिका लआया, इसमें एक निशानी है। उमा काना अक्सरहुम मोमिनीन, लेकिन उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई, इसकी फिरौन की जो अक्सर लोग थे ईमान नहीं लाए, बहुत कम लोग ईमान लाए, वो फिरौन की बीवी या इसके अलावा चंद नौजवान या जादूगर, इसके अलावा कौन ईमान लाया उसकी कौम में से, वो जादूगर ईमान लाए या चंद नौजवान पे जो ईमान ले आए थे, और फिरौन की बीवी आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा, बाकी या तो अक्सरियत लाखों की तादाद ईमान नहीं लाए। वह इन रब्बक लहुल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक तेरा रब बहुत ही वही गलबे वाला और रहम करने वाला है। वतलु अलैहिम नबा इब्राहिम, ए नबी आप इनके ऊपर तिलावत कर दें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की खबर, इनको आप पढ़ के सुनाएं। इब्राहिम जिनका ये दावा करते हैं कि हमारे बाप दादा थे, इज क़ाल लियबीही व कौमिही मा तअबुदून, जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और अपनी कौम से तुम किसकी इबादत करते हो, क़ालू नअबुदु असनामन व नज़ल्लु लहा आकिफीन, उन्होंने कहा कि हम इबादत करते हैं बुतों की और उसी के हम मुजावर बने रहते हैं। قال هل يسمعونكم اذ تدعون, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा क्या वो सुनते हैं जब तुम उनको पुकारते हो, क्या वो तुम्हारी सुनते हैं जब तुम पुकारते हो, औ ينفعونكم او يضرون, या वो तुमको कोई नफा पहुंचा सकते हैं, औ يضرون, या तुमको नुकसान पहुंचा सकते हैं। قالوا بل وجدنا آباءنا, देखिए
वो दलील मांग रहे थे, लेकिन ये जवाब क्या दे रहे हैं, बल वजदना आबाना कदारिक यफालून, कालू उन्होंने कहा हमने अपने बाप दादा को ऐसे ही करते पाया है, वो नफा नुकसान वो सब कुछ समझ नहीं, बाप दादा को ऐसे करते पाया है। काला फराई तुम मा कुन तुम ताबुदोन, तुम क्या तुम देखते हो जो तुम इबादत जिनकी तुम इबादत करते हो, अफराई तुम क्या तुमने देखा भी है जिनको तुम पूज रहे हो, अन तुम व आबाउकुम तुम और तुम्हारे बाप दादा, अल अकदमून पहले वाले, तुम और तुम्हारे बाप दादा जो पहले गुजरे हैं, इन्नहुम अदुवुल्ली तो बेशक वो सब मेरे दुश्मन है, यानी तुम्हारे बाप दादा और तुम जिनकी भी इबादत कर रहे हो ना वो सब मेरे दुश्मन है, इनकी जिनकी इबादत करते हो वो, इल्ला रब्बुल आलमीन मगर रब्बुल आलमीन वो मेरा वली है वो दोस्त है, तो दुश्मन कौन है जिनकी तुम इबादत करते हो, मेरी भाई दुश्मनी है उनसे, तुमने तुम्हारे बाप दादा ने जिनकी इबादत किया तुम जिनकी इबादत करते हो इन सब से मेरी दुश्मनी है, और सिवाय किसके, इल्ला रब्बुल आलमीन सिवाय रब्बुल आलमीन के, सामने जहान का रब है वो मेरा दोस्त है, अल्लज़ी खलक़नी जिसने मुझे पैदा किया, फहुवा यहदीन फिर वो मुझको हिदायत दिया रास्ता बताया, वल्लज़ी हुवा युत्तिमुनी वयस्कीन वही है जो मुझे खिलाता है और मुझे पिलाता है, वइज़ा मरिज़्तु फहुवा यशफीन और जब मैं बीमार होता हूं तो मुझे शिफा भी देता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन, वल्लज़ी युमीतुनी थुम्मा युहयीन वही है जो मुझे मौत देगा फिर मुझे खड़ा करेगा जिंदा करेगा, वल्लज़ी अत्मउ अन यग़फिर ली ख़ती'अती यौमद्दीन और वही वल्लाह है जिससे मैं लालच करता हूँ उम्मीद रखता हूँ कि मेरे खताओं को माफ कर देगा बदले के दिन, रब्बी हबली हुक्मन व अलहिकनी बिस्सालिहीन ऐ मेरे रब मुझे अता कर हुक्म हुक्म अता कर हिकमत हर तरह की फैसला करने की सलाहियत, व अलहिकनी बिस्सालिहीन और मुझे नेक लोगों में मिला दें, वजअल ली लिसान सिदकिन फिल आखरी आखिरीन और बना दे मेरे लिए लोगों में यानी दूसरे जो बाद में पीछे आने वाले लोग हैं उनके दरमियान मुझे नामवरी यानी उनकी जबानों पे मेरा नाम बना दे, सिद्क लिसान सिद्किन सच्ची जबान फिल आखरीन पीछे आने वालों में, तो ये दुआ किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह जो पीछे आने वाले हैं उनकी जबानों पर मेरी सिद्क सच्चाई है या उनकी जबानों पर मेरा नाम जारी कर दो कि बाद में आने वाले लोग उन्हीं का नाम लें, वजअलनी मिन वरसति जन्नतिन नईम और अल्लाह मुझे बना मुझे नेमत जन्नत की नेमतों का वारिस नेमतों वाली जन्नत का वारिस बना, वग़फिर ली अबी और ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे मेरे बाप को, इन्नहु काना मिनद्दालीन बेशक वो गुमराहों में से है, अपने बाप के लिए ये शुरू शुरू की बात है उन्होंने अपने बाप के लिए बख्शिश की दुआ किया था लेकिन बाद में अल्लाह ने मना किया जो सूरह तौबा में है, अल्लाह ने जब मना किया तो वो रुक गए, वला तुख्ज़िनी यौमा युबअसून और मुझे रुसवा ना कर जिस दिन तू सबको उठाएगा उठाए जाने वाले दिन मुझे रुसवा मत कर, मालूम वाला बनून जिस दिन नहीं कोई नफा देगा कोई काम आएगा कोई माल ना कोई औलाद, जिस दिन नफा नहीं देगी माल औलाद, दुनिया में दो पावर होते हैं माल और औलाद, दो पावर औलाद में सारे अफराद आते हैं मैन पावर मनी पावर दो पावर दुनिया के अंदर बहुत आए कि आदमी बहुत कुछ करने के बावजूद भी आजाद घूमता कोई पकड़ने वाला नहीं, या तो उसके पास मनी पावर है और या तो मैन लोगों की उसके पास ताकत है, अल्लाह का दोनों काम नहीं आएगा कयामत के दिन, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम मगर जो अल्लाह के पास सलीम दिल लेकर के आएगा, सलीम दिल ऐसा दिल जो हर गंदगी से पाक हो, सलीम दिल लेके जो अल्लाह के पास आएगा वही कामयाब होगा, ऐसा दिल जिसमें कुफ्र ना हो शिर्क ना हो निफाक ना हो, ऐसा दिल जिसमें अल्लाह का मकाम गैरों को ना दिया गया हो, जिसमें अल्लाह का मर्तबा किसी मखलूक को ना दिया गया हो, जिसमें ऐसा दिल जिसमें कीना कपट बुग्ज नफरत हसद ना हो, साफ दिल, वउज़लिफतिल जन्नतु लिलमुत्तकीन और मुत्तकी लोगों के लिए जन्नत करीब लाई जाएगी, और वबुर्रिज़तिल जहीमु लिलग़ावीन और जहन्नम को भड़का दिया जाएगा गुमराहों के लिए, वकील लहुम अयनमा कुंतुम तअबुदून और कहा जाएगा उनसे अयनमा कुंतुम कहाँ हैं वो जिनकी तुम इबादत करते थे, अयनमा कुंतुम तअबुदून जिनकी दुनिया में तुम पूजा करते थे इबादत करते थे कहाँ है वो है किधर, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा हल यंसुरूनकुम औ यंतसिरून क्या वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं या वो खुद अपनी मदद कर सकते हैं, आज तुम्हारी मदद करेंगे वो या क्या वो अपनी अपना बचाव कर सकते हैं, फकुब किबू फीहा हुम वलगाउन फिर वो तमाम गुमराह लोग उसमें औंधे मुंह फेंक दिए जाएंगे, यानी वो जिनकी इबादत किए थे लोगों ने
वो पत्थर और सारी चीजें वो भी हो और वो सारे गुमराह सब उसमें फेंक दिया जाएगा। वो जुनूद इबलीस अजमाउन और इबलीस के तमाम लश्कर भी वो भी कहां जाएंगे, जहन्नम में फेंक दिए जाएंगे इबलीस के तमाम लश्कर। कालू वहुम फीहा यख्तसिमून, वो कहेंगे जब वो उसमें झगड़ रहे होंगे, उसमें जाने के बाद उसमें झगड़ रहे होंगे तो कहेंगे तल्लाहि इन कुन्ना लफी दलाली मुबीन, अल्लाह की कसम बेशक हम यकीनन खुली गुमराही में, जहन्नम में जाने के बाद सब वहां इकरार करेंगे अल्लाह की कसम हम गुमराही में थे। इज नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, जब हम तुम्हें जहानों के रब के बराबर ठहराते थे, यानी लोग इबलीस को बोलेंगे कि हम यकीनन गुमराही में थे, यकीनन हम गुमराही पर गए थे जब तुझको हम रब्बुल आलमीन का बराबर ठहरा लिए। इज नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन के बराबर हम तुमको ठहरा दिए थे। यानी दुनिया में जिनकी भी इबादत की जाती है कि भाई ये औलाद दे सकते हैं, ये बरकत भी दे सकते हैं, या ये जो है नफा नुकसान भी पहुंचा सकते हैं, ये फला बहुत बड़े हैं, ये बहुत है, इनकी दुआ कभी अल्लाह टालता नहीं है, इस तरह के अल्लाह के अख्तियारात में शरीक किया तो गोया कि अल्लाह के बराबर किया उसने। तो आप कहेंगे जहन्नम में जाने के बाद कि हम तुमको अल्लाह के बराबर ठहराते थे, हम गुमराही में थे। वमा अज़ल्लना इल्ल मुजरिमीन, और हमें गुमराह नहीं किया मगर मुजरिमों ने। वहां जाके क्या बोलेंगे, सब देखेंगे सब एक दूसरे को, तो कहेंगे कि हमको मुजरिमों ने गुमराह किया। मुजरिम कौन, हर कौम के बड़े बड़े लीडर सरदार जो गुमराह करने वाले थे। कमाल नामी शाफिन, तो नहीं है हमारे लिए कोई सिफारिशी। वला सदीकिन हमीम, हमीम और ना ही कोई जिगरी दोस्त। फलव अन्न लना कर रतन, तो काश एक बार हमको वापस लौटा दिया जाता। वनकून मिनल मुमिनीन, तो हम ईमान वालों में से हो जाते। इन फी ज़ालिका लआयत, अल्लाह फरमाता है इसमें एक निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, लेकिन उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई ना, उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अक्सरियत जो उनके मानने वाले थे ईमान नहीं लाए, लूत अलैहिस्सलाम ईमान लाए, अबू बकिया ईमान नहीं लाए। वो इन रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक तेरा रब यकीनन वो गलबे वाला और रहम करने वाला है। कज़बत कौम नूहिन अल मुरसलीन, झुटला दिया नूह की कौम ने रसूलों को। इज़ क़ाल रहुम अखोहुम नूहुन अला तत्तकून, जब कहा उनके भाई नूह ने क्या तुम डरते नहीं। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बेशक मैं तुम्हारा इमानतदार रसूल हूँ। फत्तकुल्लाह वातीउन, तुम डरो अल्लाह से और मेरी इताअत करो। वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मैं तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता हूँ, बेशक मेरा बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन पर है। फत्तकुल्लाह वातीउन, तुम डरो अल्लाह से और मेरी इताअत करो। कालू अनुमिनु लका वत्तबअकल अर्ज़लून, कौम ने कहा क्या हम तुम्हारे ऊपर ईमान लाए, और तुम्हारी इत्तिबा तो जलील लोग करते हैं, जो हमारी कौम में जलील किस्म के गिरे गिरे कुचले दबे लोग हैं वही तुम्हारी इत्तिबा करने वाले, हम कैसे माने तुम्हारी इत्तिबा करें। वमा इल्मी बिमा कानू यअमलून, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझको इल्म नहीं है कि वो जो कर रहे हैं, जो कुछ वो कर रहे हैं, यानी हमारी इत्तिबा करने वाले कौन हैं और हमारी इत्तिबा करने वाले क्या अमल कर रहे हैं, हमको उसका इल्म नहीं है। हमारा काम है दावत देना, पहुंचाना, और जो है अल्लाह का पैगाम बंदों तक पहुंचाना, जो मानेगा वो अपने लिए मानेगा, हमको हमारे पीछे चलने वाले जो कि वो क्या करते हैं हमको उसका इल्म नहीं। इन हिसाबहुम इल्ला अला रब्बी, उनका हिसाब मेरे रब पर है। लौ तशऊरून, काश तुम समझते। वमा अना बितारदिल मोमिनीन, और मैं मोमिनों को अपने पास से निकालने वाला नहीं हूं, ऐसा वो कहते थे। तुम्हारे ऊपर जो ईमान लाए ना, बहुत दबे कुचले लोग हैं, गरीब हैं, एकदम जलील लोग हैं समाज के, उनको हटाओ अपने पास से, ताकि हम तुम्हारे पास आके थोड़ा समझना चाहते हैं, हम तुम्हारे मजलिस में आके बैठे हैं तो हमको समझाओ, लेकिन पहले इनको निकालो। मैं आना बेचारा दिल मोमिनीन, हम और मैं मोमिनों को भगाने वाला या अपने पास से निकालने वाला नहीं हूँ। इन अना इल्ला नज़ीरु मुबीन, बेशक मैं तो एक खुला डराने वाला हूँ। कालू लइन लम तंतही या नूह, लोगों ने कहा ए नूह, अगर तू बाज नहीं आया लतकूनन्ना मिनल मरजूमीन, तो तू उन लोगों में से हो जाएगा जिनको रजम किया जाता है, तू संगसार किए जाने वालों में से हो जाएगा, यानी हम तुमको पत्थर से मार मार के हलाक कर देंगे। قال ربي ان قومي كذبون, कहा कि ऐ रब मेरी कौम ने मुझे झुटला दिया है। فافتح بيني وبينهم فتحا, तो ऐ अल्लाह खोल दे मेरे और उनके दरमियान नुसरत, यानी फतह, फतह मतलब फैसला कर दे ऐ अल्लाह हमारे और उनके दरमियान, तो फैसला कर दे। ونجني ومن معي من المؤمنين, और मुझे और मेरे साथ ईमान वालों को निजात दे दे। فانجيناه ومن معه في الفلك المشحون, तो हमने उन्हें और उनके साथियों को भरी हुई कश्ती में बचा लिया। ثم اغرقنا بعض الباقين,
और फिर हमने डुबो दिया बाद बाकी लोगों को, हमने डुबो दिया। इन नफी दालिक आया, इसमें भी एक निशानी है। ये कहा जा रहा है मक्का वालों, नबी को तसल्ली है, ए नबी ये नूह अलैहिस्सलाम थे 950 साल, समझाए कितने लोग माने कितने लोग नहीं माने, अंजाम क्या हुआ? उमा काना अक्सरहुम, अल्लाह कह रहा उमा काना अक्सरहुम मुमिन, उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई। ए नबी अगर आपके ये उम्मत आपकी ये मक्का के मुशरिकीन कुफार नहीं मान रहे ना, तो काहे आप इतना जो है दिल में गम तकलीफ रंजीदा। ये आप देखिए उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई, किसकी? नूह अलैहिस्सलाम की। ये बार बार अल्लाह तआला नबी को तसल्ली दे रहा है, وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, और बेशक आपका रब गलबे वाला और रहम करने वाला है। كَذَّبَتْ عَادٌ الْمُرْسَلِينَ, झुटला दिया कौम आद ने रसूलों को। إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ هُودٌ أَلَا تَتَّقُونَ, जब कहा उनसे उनके भाई हूद ने, क्या तुम डरते नहीं? إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ, बेशक मैं तुम्हारे एक ईमानदार रसूल हूँ तुम्हारे लिए। فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ, डरो अल्लाह से और मेरी इताअत करो। وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ, मैं तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता हूँ, मेरी उजरत तो रब्बुल आलमीन के जिम्मे है। अतन अतबनून बिकुल रिन आयतन ताबसून, क्या तुम बनाते हो इमारतें बनाते हो हर ऊंची जगहों में निशानी के तौर पर, जो बेकार और लाहासिल काम होता है। ये कौम आद जो थी, हाँ ये जो है बिल्कुल बड़े बड़े महल बना देते निशानी के लिए, यादगार के लिए, हाँ यादगार के लिए बड़ी बड़ी इमारतें महल बनाना। तो उनसे कहा हूद अलैहिस्सलाम ने, तुम ऐसे बड़े बड़े जगहों पर तुम बड़े बड़े इमारतें महल बेकार के बना देते हो, बेतहाशा पैसे खर्चा करते हो इसमें। असल में पहले के लोग ऐसे, आज कितने भी देखिए बड़े बड़े जो बादशाह गुजरे हैं उन्होंने भी ऐसे काम किया है, ऐसे पैसों को बजाय अच्छे काम में लगाने के उन्होंने ऐसे बेतहाशा पैसे जो है यादगार बनाने में लगा दिए। आज कितनी इमारतें खड़ी हैं दुनिया के अंदर जो ऐसे बस लोग देखने जाते हैं, लेकिन हासिल क्या, उसका फायदा क्या है? बस उन्होंने अपने नाम के लिए बनाया, यादगार के लिए, अपनी यादगार के लिए। तो वो भी ऐसा अल्लाह हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम बड़ी बड़ी इमारतें बनाते हो सिर्फ निशानी के लिए, यादगार के लिए, और ये बेकार के पैसे इसमें खर्चा करते हो। तत्तखिदून मसानिया लअल्लकुम तदखुलून, और बड़ी बड़ी इमारतें तुम बनाते हो ताकि शायद तुम हमेशा रहोगे इसमें, इतने बड़े बड़े महल बनाते हो शायद तुम हमेशा रहने वाले हो इसमें। वइज़ा बतश्तुम बतश्तुम जब्बारीन, और जब तुम किसी को पकड़ते हो तो बहुत बेरहम होकर पकड़ते हो, यानी कोई मजबूर कमजोर अगर तुम उसको किसी गलती पकड़ लेते हो तो तुम बहुत बेरहम लोग हो, सताना मारना जुल्म करना, तो तुम ऐसे बेरहम होके पकड़ते हो उसको। तो ये सारी बुराइयां जो उनकी बताई, फत्तकुल्लाह वातियून, तुम डरो अल्लाह से और मेरी इताअत करो। वत्तकुल्लज़ी अमदकुम बिमा तअलमून, और डरो उस अल्लाह से जिसने तुमको तुम्हारी मदद किया है, बिमा तअलमून जो तुम करते हो, यानी उन चीजों से तुम्हारी अल्लाह ने मदद किया है जो तुम जानते हो, इमा तालमून जो तुम जानते हो, जो तुम जानते हो उन चीजों से अल्लाह ने तुम्हारी मदद की, यानी तुम्हारे पास नॉलेज अल्लाह ने कितना दिया है। इल्म से मालूम होता है कि बहुत सारी कौमें ऐसी गुजरी हैं जो आज के लोगों के हिसाब से बहुत इल्म वाले थे और ऐसे ऐसे चीजें बनाई उन्होंने। अमद दकुम बे अनाम व बनीन, उसने तुम्हारी मदद किया है, पहले मदद किया इल्म से, तुमको अल्लाह ने इल्म दिया, तुम क्या क्या महल बनाते हो कैसे कैसे, तुम्हारी मदद किया अल्लाह ने चौपाओं से, जानवरों से, बनीन और बेटों से, और जन्नत व उयून बागों से और चश्मों से। इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, मैं डरता हूँ तुम्हारे ऊपर बड़े दिन के अज़ाब से। क़ालू सवाउन अलैना औ अस्त अम लम तकुन मिनल वाइज़ीन, उन्होंने कहा एहुद हमारे ऊपर बराबर है, चाहे तुम हमको डराओ या ना डराओ, डराने वाले हो या डराने वाले ना बनो, हमारे ऊपर बराबर है, हम मानने वाले नहीं। इन हाज़ा इल्ला खुलुकुल अव्वलीन, ये तो पहले लोगों की आदतें हैं, ये सब पहले लोगों की आदतें हैं, यानी ये सारी इमारतें निशानियां जो हम बनाते हैं ना, हमारे बाप दादा भी ऐसे करते चले आए, बना के गए, कुछ हुआ नहीं उनके साथ, कुछ भी नहीं हुआ, तुम हमको धमकी देते हो ऐसा होगा ऐसा होगा, अजाब यौम अजाब बड़ा दिन का अजाब है, अरे बाप दादा भी ऐसी इमारतें बना के चले गए शान और शौकत के लिए, अपनी तारीफ के लिए और अपनी बड़ाई के लिए, क्या हुआ उनके साथ? कुछ नहीं हुआ, ये पहले लोगों की आदतें हैं। हमारे नहनो बे मुआज़्ज़बीन, और हम अजाब दिए जाने वाले नहीं है, बाप दादा पे तो अजाब आया नहीं, दुनिया में मर गए वो लोग, तो हम भी अजाब दिए जाने वाले नहीं। कज़्ज़बू फअहलकनाहुम, तो झुटला दिया उन्होंने उसे तो हमने उन्हें हलाक कर दिया। इन्ना फी ज़ालिका लआया, इसमें भी एक निशानी है। वमा काना अक्सरहुम मुमिनीन, और उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई। ये मक्का वालों से कहा जा रहा है, नबी ए नबी आप तसल्ली रखिए, उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाई।
وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, بے شک آپ کا رب بہت غلبے والا اور رحم کرنے والا ہے. كَذَّبَتْ ثَمُودُ ثَمُودُ الْمُرْسَلِينَ, جھٹلا دیا ثمود نے, قوم ثمود نے رسولوں کو جھٹلا دیا. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ, جب ان سے ان کے بھائی صالح نے کہا, أَلَا تَتَّقُونَ, کیا تم ڈرتے نہیں, إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ, بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ, تم ڈرو اللہ سے اور میری اطاعت کرو. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ, إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ, اور نہیں میں تم سے سوال کرتا ہوں کسی اجر کا, میرا اجر, میرا بدلہ تو رب العالمین کے ذمے ہے. أَتُتْرَكُونَ فِي مَا هَاهُنَا آمِنِينَ, کیا تم ان چیزوں میں جو یہاں ہیں بے خوف چھوڑ دیے جاؤ گے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا تم جن چیزوں میں آج یہاں موجود ہو, أَتُتْرَكُونَ فِي مَا هَاهُنَا آمِنِينَ, بے خوف تم یہاں چھوڑ دیے جاؤ گے؟ آج جن چیزوں میں تم پڑے ہو, جس کی عبادت کر رہے ہو, جو بھی جس بھی ماحول میں ہو, کیا تم ایسے ہی بے خوف دنیا کے آرام موج مستی میں ایسے ہی تم چھوڑ دیے جاؤ گے؟ فی جنات و عیون, اپنے باغوں میں, چشموں میں, و ضروعیم و نقل تلوحا حدیم, کھیتوں میں, کھجوروں میں, جن کے خوشے جو ہے نرم و نازک ہیں, یہ سب ان کے پاس اللہ نے دیا تھا نعمتیں, تو کیا تم اس میں چھوڑ دیے جاؤ گے؟ وطن ہتون من الجبال بیوتن فارحین, اور تم پہاڑوں کو تراش کے گھر بناتے ہو, اس حال میں تم خوب ماہر ہو. فتقوا اللہ, تم ڈرو اللہ سے اور میری اطاعت کرو. ولا تطیعوا امر المسرفین, اور تم نہ اطاعت کرو امر المسرفین, حد سے بڑھنے والوں کی, جو حد سے بڑھنے والے ہیں ان کی بات مت مانو. یعنی یہ قوم صالح جو ہے, قوم ثمود جو صالح علیہ السلام کی قوم تھی, نبی کے صالح علیہ السلام, ان کی قوم میں 9 لوگ تھے جو بہت ہی بدترین تھے, جو حد سے بڑھنے والے تھے. تو انہوں نے اپنی بقیہ قوم کو سمجھایا کہ دیکھو تم حد سے بڑھنے والوں کی اطاعت مت کرو. الذین یفسدون فی الارض, جنہوں نے فساد مچایا زمین میں, ولا یصلح, جو فساد مچاتے ہیں زمین میں اور اصلاح نہیں کرتے ہیں. قالوا انما انت من المسحرین, انہوں نے کہا, کیا کہا؟ انما انت من المسحرین, بے شک تو ہی ایسا ہے جس پر جادو کیا گیا ہے. وما انت الا بشر مثلنا, اور نہیں ہے ہم, وما انت الا بشر مثلنا, اور نہیں ہے تم مگر ایک انسان ہم جیسے ایک انسان ہے. فاتی بھی آیت ان کنت من الصادقین, اگر تو سچا ہے تو کوئی نشانی لیا. قال هذه ناقۃ لها شرب ولکم شرب یوم معلوم, کہا کہ دیکھو نشانی یہ اونٹنی ہے, یہ ایک اونٹنی ہے, اسے پہلے ہم پڑھتے ہیں, ایک اونٹنی ہے, اس کے لیے ایک پانی پینے کا دن ہے اور تمہارے لیے ایک معلوم دن ہے پانی پینے کے لیے. ولا تمسوها بسوء فیأخذکم عذاب یوم عظیم, اور اس کو بری نیت سے نہیں چھونا ورنہ تم پر بڑے دن کا عذاب آ جائے گا. فعقروها فأصبحوا نادمین, تو انہوں نے اسے کاٹ دیا, اس کی ٹانگ کاٹ دیا, پوچھیں کاٹ دی. فأصبحوا نادمین, وہ شرمندہ ہونے والوں میں سے ہو گئے. یعنی عذاب, شرمندہ مطلب اپنے گناہوں سے نہیں, بلکہ جب عذاب دیکھا تو اس عذاب کو دیکھ کر کے پشیمان ہوئے. فأخذهم العذاب, تو پکڑ لیا ان کو عذاب نے. ان فی ذلک لآیتن, اس میں بھی بے شک ایک نشانی ہے. وما کان اکثرهم یؤمنین, لیکن ان کی بھی اکثریت ایمان نہیں لائی. وان ربک لہو العزیز الرحیم, اور بے شک آپ کا رب وہی غلبے والا اور رحم کرنے والا ہے. کذبت قوم لوط المرسلین, اور قوم لوط نے بھی رسولوں کو جھٹلا دیا. اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون, جب ان سے ان کے بھائی لوط نے کہا, کیا تم ڈرتے نہیں, انی لکم رسول امین, بے شک میں تمہاری طرف ایک رسول ہوں, امانت دار رسول ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون, تم ڈرو اللہ سے اور میری اطاعت کرو. وما اسالکم من علیہ من اجر ان اجری الا علی اللہ علی رب العالمین, تم سے میں کوئی اجرت نہیں مانگتا, میری اجرت تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے. اتاتون الذکران من العالمین, کیا تم جہان کے مردوں کے پاس آتے ہو؟ تذرون ما خلق لکم ربکم من ازواجکم, اور تم چھوڑ دیتے ہو جو تمہارے رب نے تمہاری بیویاں تمہارے لیے بنائی ہیں, ان کو چھوڑ کے مردوں کے پاس آتے ہو. بل انتم قوم عادون, بلکہ تم حد سے بڑھنے والی قوم ہو. قالوا لئن لم تنتهی یا لوط, انہوں نے کہا, اے لوط اگر تو باز نہیں آیا, لتکونن من المخرجین, تو ہم تم کو نکال دیں گے, ضرور یہاں سے نکال دیں گے. قال انی لعملکم من القالین, کہا بے شک میں تمہارے کام سے سخت دشمنی رکھنے والوں میں سے ہوں. لوط علیہ السلام نے کہا کہ تمہارا کام, تمہاری حرکت ہے نا, اس کام سے بہت ہی نفرت اور سخت دشمنی رکھنے والا ہوں. رب نجنی و اہلی مما یعملون, اے میرے رب تم مجھے نجات دے دے اور میرے گھر والوں کو اس چیز سے جو یہ کر رہے ہیں. فنجیناہ و اہلہ اجمعین, تو ہم نے نجات دے دیا اسے اور اس کے گھر والوں کو, اجمعین سب کے سب کو, الا عجوزا فی الغابرین, مگر ایک بڑھیا جو پیچھے رہنے والی تھی, ایک بڑھیا
जो पीछे रहने वाली थी, यानी कि बीवी को निजात नहीं मिली। सुमदम्मरन आखरीन, फिर हमने दूसरों को हिलाक कर दिया। अमतरन अलैहिम मतरन, और हमने हमने बरसाया, बारिश बरसाई उनके ऊपर, जबरदस्त बारिश। फसा मतरुल मुंजरीन, तो उन लोगों की बारिश बुरी थी जिन्हें डराया गया, जिनको डराया गया था उनके बुरी बुरी बारिश बरसाई गई। इन्ना फी ज़ालिका लआया, इसमें भी एक निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, और उनकी अक्सरियत ईमान लाने वाली नहीं थी। वइन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक आपका रब जो है गलबे वाला और रहम करने वाला है। कज़्ज़बा अस्हाबुल ऐकती ऐकतिल मुरसलीन, झुटला दिया अस्हाबुल ऐका ने रसूलों को। अस्हाबुल ऐका, ये भी एक बस्ती थी। ऐका मतलब होता है झाड़ी, जो बहुत ज्यादा जहां पेड़ दरख्त हो। तो जो मदियन इलाका था जहां पर शुएब अलैहिस्सलाम भेजे गए थे मदियन में, उनका इलाका मदियन था, वहीं कुछ दूरी पर ये इलाका भी था जिसको अस्हाबुल ऐका कहा जाता है, ऐका। तो उसकी तरफ भी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ही रसूल बना के भेजे गए थे। दोनों बस्तियां उन्हीं की थी, लेकिन वो रहते थे मदियन में, इसलिए मदियन का जिक्र बाद में आता ज्यादा आता है, और ये बस्ती भी उन्हीं के अंडर में थी। कज़्ज़बा अस्हाबुल ऐका, झुटला दिया अस्हाबुल ऐका, ऐका वालों ने भी रसूलों को झुटला दिया। इज़ क़ाल लहुम शुऐबुन, जब कहा उनसे शुऐब ने, अला तत्तकून, क्या तुम डरते नहीं, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बेशक मैं तुम्हारे लिए इमानतदार रसूल हूँ। फत्तकुल्लाह वातिउन, अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, और नहीं मैं तुमसे सवाल करता हूँ किसी उजरत का, और मेरी उजरत तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिम्मे है। वो औफुल कैल वला तकून मिनल मुखसरीन, और तुम माप को पूरा पूरा करो, जब लेन देन में माप करो तो पूरा करो। वला तकून मिनल मुखसरीन, और तुम कम देने वाले में से मत बनो, कम किसी को मत दो। वज़नु बिल क़िस्तासिल मुस्तकीम, और सीधी तराजू के साथ वजन करो। वला तबखसुन नास अशियाअहुम, और लोगों को उनकी चीजें कम ना दो। वला तअसु फिल अर्द मुफ्सिदीन, और जमीन में दंगा फसाद करते हुए मत मचाओ। वत्तकुल्लज़ी खलक़कुम वल जिबिल्लतल अव्वलीन, और डरो उस अल्लाह से जिसने तुमको पैदा किया और पहली मखलूक को भी पैदा किया, तुमको भी और पहलों को भी। क़ालू इन्नमा अंता मिनल मुसहरीन, उन्होंने कहा कि बेशक तू उन लोगों में से है जिन पे जबरदस्त जादू किया गया है, तू भी जादू ज़दा लोगों में से है। उमा अंता इल्ला बशरुम मिथलुना, वो इन नज़ुन्नुका लमिनल काज़िबीन, और नहीं है तू मगर एक इंसान हम जैसा, और हम गुमान करते हैं कि तू झूठों में से है, झूठ बोल रहा है। फअस्कित अलैना किसफ़ा मिनस समाई, तो तू हमारे ऊपर आसमान से कोई टुकड़ा नाजिल कर दे। इन कुंत मिनस सादिकीन, अगर तू सच्चों में से है। क़ाल रब्बी आलमु बिमा तअमलून, कहा ए मेरे रब मैं जानता हूँ जो, उसने कहा मेरा रब, रब्बी आलमु, उन्होंने कहा मेरा रब ज्यादा जानता है जो तुम कर रहे हो, जो कुछ तुम कर रहे हो, तुम्हारे हर करतूत को मेरा रब ज्यादा जानता है। फकज़्ज़बूहु फअख़ज़हुम अज़ाबु यौमिज़्ज़ुल्ला, झुटला दिया उन्होंने तो पकड़ लिया उनको अज़ाब यौमिज़्ज़ुल्ला, साहिबान के दिन वाला अज़ाब। ज़ुल्ला मतलब साया, साहिबान जिसको बदलियों का साया हो, तो बदलियों के साये के दिन वाला अज़ाब। ये कैसा अज़ाब था कि मतलब अल्लाह ही बेहतर जाने कि साया कैसा था, कि मतलब जो है उनके ऊपर बदलियों का साया और लगातार अजाब उस पर नाजिल हुआ, यानी वहां से बारिश के बजाय बजाय जो है अजाब उतरा। इन्नहु काना अजाब यौमिन अज़ीम, बेशक वो जो है एक बड़े दिन का अजाब था। इन्ना फी ज़ालिका लआयतन, बेशक इसमें भी एक निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मुमिनीन, और लेकिन अक्सरियत उन लोगों की ईमान लाने वाली नहीं है। व इन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, और बेशक आपका रब बहुत ही गलबे वाला और रहम करने वाला है। व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन, और बेशक अभी अल्लाह कह रहा है वो इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन, बेशक ये कुरान यकीनन नाजिल हुआ है रब्बुल आलमीन की जानिब से। नज़ला बिहि रूहुल अमीन, इसको उतारा है एक इमानतदार फरिश्ते ने, इमानतदार फरिश्ता लेकर के इसको आया है। अला क़ल्बिका ए नबी, आपके दिल पर, लितकूना मिनल मुंज़रीन, ताकि आप लोगों को डराने वाले हो जाए। बिलिसानिन अरबी मुबीन, खुली अरबी जबान में है ये। وَإِنَّهُ لَفِي دُبُرِ الْأَوَّلِينَ, और बेशक यकीनन ये पहली किताबों के अंदर भी मौजूद, यानी इसके ताल्लुक से, यानी जो इस कुरान के अंदर बातें हैं, अहकाम हैं, वाक़ जो बातें बताई गई हैं, ये पहली किताबों के अंदर भी थी, पहले रसूलों के जो किताबें मिली उनके अंदर भी थी। अवलम यकुन लहुम आयतन, क्या इनके लिए एक निशानी नहीं है? अवलम यकुन, यानी मक्का के मुशरिकीन के लिए, क्या इनके लिए निशानी नहीं है एक
उलमा बनी इसराइल, कि इसको जानते हैं बनी इसराइल के उलमा, यानी मक्का वालों के लिए क्या इतना इतनी निशानी काफी नहीं है कि ये कुरान अल्लाह की जानिब से रसूल सच्चे हैं, इस बात को बनी इसराइल के उलमा जानते हैं, ये मक्का के मुशरिकीन के लिए दलील काफी है कि तुम उनके पास जाते हो, बैठते हो, लेखते हो, देखो पूछो। और अगर जो लोग ईमान ले आए हैं बनी इसराइल के उलमा, जो बहुत सारे लोग ईमान ले आए, तो बनी इसराइल में जो लोग ईमान ले आए हैं इक्का दुक्का जो भी हो, जैसे अब्दुल्लाह इब्ने सलाम, तो जो उलमा है वो जानते हैं इसको, अच्छी तरह जानते हैं। तो ये बताया जा रहा है कि बनी इसराइल के उलमा जानते हैं इस बात को, ये खुद एक निशानी है। बोले उन दलना हुआ लबादिल आजमीन, और अगर हम नाजिल कर देते इस कुरान को गैर अरबियों में से किसी पर, गैर अरब के आदमी में से किसी पर नाजिल, यानी अरबी नहीं, गैर अरब पर अगर किसी पर हम इसको नाजिल कर देते, फकराहू अलैही, तो वो उसके उनके ऊपर अगर पढ़ता, मा कानू बिही मोमिनीन, तब भी ये ईमान नहीं लाते। अगर अरबी में नहीं होता, किसी और जबान में होता और कोई और इंसान पे उतार देता और वो भी आके इनको सुनाता, तब भी नहीं मानते। कज़ालिक सलकनाहू फी कुलूबिल मुजरिमीन, ऐसे ही हम मुजरिमों के दिलों में दाखिल कर देते हैं, इनकार, ईमान नहीं लाना, जुर्म उनके दिलों में हम डाल देते हैं। ला युमिनूना बिही, वो इस पर ईमान नहीं लाएंगे, हत्ता यरौल अज़ाब अलीम, यहाँ तक कि दर्दनाक अजाब देख लें, फसयातीहुम बग्तन, उनके पास अचानक आएगा, वहुम ला यशुरून, और उनको शऊर तक नहीं होगा, सोच भी नहीं रहे होंगे कि उनको अचानक अजाब घेर लेगा। फयकूलूना हल नहनु मुंदरून, तो वो कहेंगे क्या हमें हम मोहलत दिए जाने वाले हैं, क्या हमको मोहलत मिलेगी, यानी मोहलत मांगेंगे। अफा भी अजाब इन यस्ताजिलून, क्या ये लोग हमारे अजाब की जल्दी करते हैं, हमारा अजाब जो है उसको जल्दी आने के लिए बोलते हैं। अफराइता इन मत्तअनाहुम सिनीन, अल्लाह फरमाता है क्या तूने देखा अगर हम इन्हें कई साल फायदा दे दें, अगर हम दुनिया में इन्हें कई कई साल तक खूब खुशहाल बना दें, फायदा दे दें कई सालों तक, तो मजाअहुम मा कानू युअदून, फिर आ जाए उनके पास वो चीज जिसका इनसे वादा किया गया है। मा अग्ना अनहुम मा कानू युमत्तऊन, तो नहीं इन्हें काम आएगी वो चीज जो इन्हें फायदा दिया गया था, यानी सालों साल इनको हम खुशहाल कर दें, हर ऐशो आराम की चीज दे दें, खूब ये मगन हो जाएं, हर तरह के इनके पास सामान हो, लेकिन जब अजाब आएगा तो वो अजाब से वो चीजें इनकी जो सालों साल से जमा करके, बना करके, जमा करके, बड़े बड़े महल बिल्डिंग हर तरह, तो ये उनको अजाब से सारी चीजें रोक नहीं पाएंगे। मा अग्ना अनहुम मा कानू युमत्तऊन, तो नहीं काम आएगा उनके जो कुछ वो फायदा उठा रहे थे वो चीजें। वमा अहलकना मिन क़रियतिन इल्ला लहा मुंज़िरून, और नहीं हमने हलाक किया किसी बस्ती को मगर उसके लिए डराने वाले थे, यानी हमने डराने वाला भेजा, ज़िक्रा नसीहत याद दहानी के लिए, वमा कुन्ना ज़ालिमीन, और हम जालिम नहीं थे। वमा तनज़्ज़लत बिही शयातीन, और इससे लेकर शैतान नहीं उतरते, शैतान इसको लेके, बहुत सारे लोग बोलते थे ये मोहम्मद सल्लम, इनको भी कहता था इनके पास शैतान आता है, शैतान इनको बताता है, ऐसे एक औरत भी बोलती थी, बहुत सारे लोग इस तरह से, कभी अगर वही रुक जाती थी बहुत दिनों तक तो कहते थे शैतान अभी इनके पास नहीं आया, या बहुत सारे लोग जो है बोलते थे कि ये किसी से जाके सीख करके आते हैं। अल्लाह कह रहा है उमा तनज़्ज़लत बिही शयातीन, इसे शैतान लेके उतरता नहीं है। उमा यंबगी लहुम, और ये उसके लिए लायक ही नहीं है। उमा यस्तफीउन, और वो ताकत भी नहीं रखते, क्या शैतान की ताकत है कि इसको सुन सके, यानी अल्लाह ताला की इतनी बड़ी पहरेदारी हिफाजत जहां से वो चलता है, क्या इनकी ताकत, तो शैतान लेके नाजिल नहीं होता, उसके लायक भी नहीं है वो, और उसको वो सुन भी नहीं सकते। इन्नहुम अनिस समई लमाजूलून, वो तो सुने ही से अलग किए, इन्नहुम बेशक वो अनिस समई लमाजूलून, वो तो सुनने से ही अलग कर दिए गए, इतनी हिफाजत, कड़े पहरे कि वो मतलब सुनने से ही अलग कर दिए गए। वो कभी कभार किसी फरिश्ते की बात आपस में सुन लेते हैं, वो फरिश्ते की बात होती है, अल्लाह का जो कलाम है जो अल्लाह जिब्रील को बताता है, सिर्फ जिब्रील को, और जिब्रील जब इसको लेकर के आते हैं, जो जो पहरेदारी है, जो कड़क निजाम अल्लाह ने बनाया है, जितना जो सिक्योरिटी है कि वो बीच में कोई भी नहीं मिल सकता है, अल्लाह कह रहा है कि वो तो सुनने से ही अलग कर दिए गए हैं, क्या सुन सकते हैं, तो शैतान कैसे लेकर के आएगा। अल्लाह तदउ मा अल्लाह इलाहन आखर, तो ऐ नबी आप मत पुकारें अल्लाह के साथ किसी माबूद को, फतकून मिनल मुअज़्ज़बीन, तो आप भी अजाब पाने वालों में से हो जाएंगे। कि अल्लाह ताला अपने नबी को
खिताब करके सारी इंसानियत को अल्लाह बताना चाहता है, उम्मत मुहम्मदिया को अल्लाह, उम्मत को अल्लाह बताना चाहता है कि अल्लाह के सिवा किसी माबूद को मत बनाओ, मत पुकारो अल्लाह के सिवा किसी माबूद को, किसी दूसरे माबूद को, वरना अजाब वालों में से बन जाओ। अंजिर आशीरतक अलअक्रबीन, ऐ नबी आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए, जो आपके करीब रिश्तेदार हैं उनको आप डराइए। वख़्फ़िज़ जनाहक लिमन तबअक मिनल मुमिनीन, और आप अपने बाजू को झुका के रखिए, पस्त रखिए उन लोगों के लिए जो आप पर ईमान लाने वाले हैं, आपके ईमान लाने वाले यानी जो मोमिनीन हैं उनके लिए आप नरम रहिए, हाँ उनके दुख दर्द हर तरह उनके लिए नरम रहिए। फ़ईन आसव का, लेकिन अगर वो आपसे मुंह मोड़ लें, यानी आपकी कौम में से जो भी हो या आपके रिश्ते करीबी रिश्तेदारों में से जो भी जिनको डराने का हुक्म दिया गया है, अगर अगर आपके करीबी रिश्तेदार भी कोई हो अगर वो मुंह मोड़ लेता है, अकुल इन्नी बरी मिम्मा तअमलून, तो आप कह दीजिए कुल्लम कुल्ला मैं तुम्हारे अमल से बरी हूँ। वतवक्कल अलल अज़ीज़िर रहीम, और आप भरोसा कीजिए गलबे वाले और रहम वाले पर, अल्लज़ी यराका हीना तक़ूम, जो देखता है आपको जब आप खड़े होते हैं, जब आप रात में खड़े होते हैं क़याम कर, वो आपको देखता है। हाँ कितना मतलब शान की बात है, अल्लाह देखता है। वतकल्लुबुका फिस्साजिदीन, और आपका सजदा करने वालों के दरमियान फिरना, आप सहाबा, सजदा करने वाले कौन, सहाबा जो आपके पीछे सहाबा थे, ये सहाबा जो हैं इनके दरमियान जो आप किसी काम के लिए चलना फिरना होता है, अल्लाह आपके हर हरकत को देख रहा है। सजदा करने वालों के दरमियान आपका चलना फिरना अल्लाह आपको देखता है, कैसे आप उनको तरतीब दे रहे हैं, कैसे आप समझा रहे हैं, कैसे आप बता रहे हैं, सब अल्लाह आपको, आप अकेले में खड़े होते हैं तो भी अल्लाह आपको देखता है, सजदा करने वालों के दरमियान आप रहते हैं तो भी अल्लाह आपको देखता है। इन्ना हुवस समीउल अलीम, बेशक वो सुनने वाला और इल्म वाला है। हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन, क्या मैं तुमको खबर दूं कि शैतान किन पे नाजिल होते हैं, शयातीन किन पे उतरते हैं, बताओ तुमको। तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़ाकिन असीम, वो तो उतरते हैं हर हर झूठे और गुनहगार पर, जो सख्त झूठा है, अफ़ाक बहुत ही सख्त झूठ बोलने वाला, असीम गुनहगार, तो शैतान जो होते हैं ना वो झूठों पर और सख्त जो गुनहगार होते हैं और सख्त झूठ बोलते हैं उन्हीं पर शैतान नाजिल होते हैं। युल्कून अस्समा व अक्सरहुम काज़िबून, वो सुनी हुई बात ला डालते हैं, यानी ये शैतान जो होते हैं सुनी सुनाई बातें होती है वो ला करके डाल देते हैं, किन पर, इन्हीं झूठे और झूठों पर, और ये जो गुनहगार काहिन किस्म के लोग इनके ऊपर सुनी हुई बातें डाल दी जाती, व अक्सरहुम काज़िबून, और उनमें अक्सरियत झूठों की होती है। वह शुरा हुआ तबीहुमुल गाऊन, और जो शोरा है शायर लोग, ये लोग बोलते थे नबी शायर है, अल्लाह कह रहा है शायर, या तबीहुमुल गाऊन, उनकी इत्तिबा तो गुमराह लोग करते हैं। अरे शायर नबी की इत्तिबा करने वाले देखा नहीं कौन कौन लोग हैं, शायर की इत्तिबा करने वाले कौन लोग होते हैं, शायरों की जो इत्तिबा करने वाले, उनके पीछे चलने वाले, उनके वाह वाह करने वाले, हाँ में हाँ मिलाने वाले, वो तो गुमराह होते हैं, अक्सर गुमराह होते हैं। नंबर एक, शायर जो होता है उसकी मतलब जो भी वो बोलेगा उसके हाँ में हाँ मिलाना, और जो है उनकी इत्तिबा करने वाले अक्सर ऐसे लोग होते हैं। अल्लाह कह रहा है अन्नहुम तरा, नंबर दो, अलम तरा, क्या तू देखता नहीं है, अन्नहुम फी वादिन कुल वादिन यहीमो, कि वो हर वादी में भटक रहे हैं। जो शायर होता है एक तो कि उसकी इत्तिबा करने वाले ऐसे उसी की तरह लोग होते हैं, उसके चाहने वाले मानने वाले गुमराह, और नंबर दो शायर जो होता है हर वादी में भटकता है, हर वादी में मतलब उसके ख्यालात, कभी उसके दिल में जो भी कुछ आता है, हाँ जो भी उसके दिल में आया, अब वो नफ्स का ख्याल है कि शैतान का ख्याल है, हाँ कि जो है रहमान की तरफ से है, कैसा जो भी है वो दिल में आया, वो शेर बना देता है। कभी वो तारीफ करेगा तो कभी वो बुराई करेगा किसी की, कभी वो हुस्न जमाल की तारीफ करेगा, कभी वो शराब की तारीफ, शायर आप देखिए तो जो ख्यालात में भटकता हो। और वो अन्नहुम यकूलून मा ला यफअलून, नंबर तीन, वो जो कहते हैं करते नहीं। तीन बातें अल्लाह ने आम तौर पे शायरी के बारे में बताया कि उनकी इत्तिबा कर, उनको मानने वाले अक्सर लोग कौन होते हैं, गुमराह। नंबर दो, वो हर वादी में भटक रहे हैं, कोई एक उनका रास्ता नहीं होता है, भटक हर रास्ते में भटकते हैं, कभी तारीफ करेंगे, कभी बुराई करेंगे, कभी उसकी, हाँ, और जो भी ख्याल आता है उसका शेर बनाते हैं, और जो कहते हैं वो करते नहीं। वो जो शेर में बोल रहा है ना शायरी में, वो करता नहीं है, शायरी में ऐसा बोलेगा लगता है इससे बड़ा बहादुर कोई नहीं है, लेकिन उसकी जिंदगी में उससे बड़ा बुजदिल कोई नहीं। ऐसा ये शायर जो कहते हैं, लेकिन नबी को आप देखो, जो कहते हैं हर मामले में उसमें आगे होते हैं। नबी की इत्तिबा करने वालों को देखो,
और नबी जो बात करते हैं, जो कहते हैं एकदम बिल्कुल ठोस बात, तो शायर कैसे हो सकते हैं? ये कुरान शेर कैसे हो सकता है? जरा देखो, नबी शायर कैसे हो सकते हैं? अब यहाँ अल्लाह ने शायर में कुछ लोगों की अल्लाह ने एक्सेप्शन भी किया, लेकिन अक्सर वैसा होता है। इल्लल्लज़ीन आमनु, मगर जो लोग ईमान लाए, वामिलुस्सालिहात, और अमले सालेह किए, वज़करुल्लाह कसीरन, और अल्लाह का खूब जिक्र करने वाले। ईमान, जो शायर शायरी करता है ठीक है, लेकिन वो ईमान वाला है। नंबर दो, उसकी जिंदगी मनमानी नहीं है, अमले सालेह वाली। नंबर तीन, वो अल्लाह का कसरत से जिक्र करता है, कहीं भी रहे वो शेर भी बोलता है तो अल्लाह के जिक्र में बोलता है, अल्लाह की तारीफ में। ऐसा नहीं है कि शेर में कुछ भी बोलना है, बाद में बैठे बैठे अल्लाह का जिक्र कर लिया, उसके बाद शेर व शायरी में जो है क्या क्या कर रहा है, वो अल्लाह का जिक्र कसरत से करने वाले। वंतसरो मिन बादी मा ज़ुल्मी ज़ुल्मू, और वो इंतकाम लेने वाले होते हैं इसके बाद कि वो जुल्म किए गए, जुल्म किए गए उसका इंतकाम लेने के लिए वो शायरी बोलते हैं। वसयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू, और जल्द जल्द जान लेंगे वो लोग जो जालिम है, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, जो जालिम है जुल्म करने वाले, जल्द जान लेंगे। अय्यमुन क़लबियन क़लीबून, कौन सी जगह लौट के जाने, लौटने की जगह कौन सी है जहां लौट के जाना है, तो उनको लौट के जाने वाली जगह उनको मालूम हो जाएगा। तो यहां अल्लाह ने चार बातें बताई, अगर कोई किसी के अंदर चार क्वालिटी है तो अगर उसके वो शेर व शायरी करता तो ठीक है, इजाजत है, वरना हमारे नबी के लिए चीज मुनासिब नहीं। ना कुरान शेर है, ना नबी हमारे शायर थे, ना अल्लाह ने इसको पसंद किया है। हाँ ठीक है, दुनिया में कोई आदमी ईमान वाला है, अमले सवाले करता है, खूब अल्लाह का कसरत से जिक्र करने वाला है, और फिर वो दिफा में, दिफा मतलब इस्लाम पर, रसूल पर, कुरान पर कोई आदमी हमला करता है या इस तरह से, तो अगर वो अपने शेर व शायरी में उसका जवाब देता है तो जायज़ है, ठीक है। जैसे कि अल्लाह के नबी वसल्लम हज़रत हसन रज़ी अल्लाह, हसन इब्न साबित को अल्लाह के नबी कहते थे तुम मुशरिकीन का जवाब दो, वो शेर व शायरी करते थे, मतलब वो ज़माने जाहिलियत में शायर थे, इस्लाम लाए, तो जब इस्लाम लाए तो इस्लाम के हक में शेर बोलने लगे, इस्लाम के दिफा में, तो अल्लाह के नबी ने कहा तुम उनका दिफा करो। तो ऐसा अगर कोई है तो जायज है। उसके अलावा जो है आमतौर पर शेर व शायरी में क्या होता है, हाँ ये गजल है, ये फला है, ये सारी इश्क मुआशका, यही सब होता है आमतौर, अक्सर ही ऐसा होता है। तो अल्लाह ने कहा शेर, कुरान शेर नहीं, नबी शायर नहीं। तौफीन, تلك آيات القرآن وكتاب مبين, ये सूरे नमल है। नमल का मतलब चींटी होता है, चींटी, नमला कहा जाता है नमल। तो इसमें चूंकि चींटी का एक थोड़ा सा वाक्य आया है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो है बादशाहत में, और उन्होंने चींटी की आवाज सुनी तो चूंटी अपने अपने लोगों को बोल रही थी अपने सुराख में चली जाओ, तो वो छोटा सा वाकया इसमें आया है। तो अल्लाह ने उसी सूरह के उसी नाम से इस सूरह का नाम भी रखा गया। तौसीन, इसकी भी शुरुआत जो हुरूफ़े मुफ़क्का से है, तिलका आयातुल कुरआन व किताब मुबीन, ये कुरान और वाज़ह किताब की आयात हैं, हुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, मोमिनों के लिए हिदायत और बशारत हैं। الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون, जो लोग कायम करते हैं नमाज और देते हैं जक़ात और आखिरत पर यकीन रखते हैं। إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون, बेशक जो लोग ईमान नहीं रखते हैं आखिरत पर हमने उनके लिए उनका उनके आमाल खूबसूरत बना दिए हैं, فهم يعمهون, तो वो उसी में भटक रहे हैं। أولئك الذين لهم سوء العذاب, यही वो लोग हैं जिनके लिए बुरा अजाब है। वहुम फिल आखिरति हुमुल अखसरून, और यही लोग हैं जो आखिरत में सबसे ज्यादा खसारा उठाने वाले हैं। वह इन्नक लतुलक्कल कुरआन मिन लदुन हकीमिन अलीम, और बेशक ऐ नबी आप पर कुरान पेश किया जा रहा है, डाला जा रहा है हकीम और अलीम की तरफ से, हिकमत वाले और इल्म वाले की जानिब से आप पर कुरान अता किया जा रहा है, आपको कुरान पेश किया जा रहा है इसकी जानिब से, हकीम हिकमत वाला है और आलिम इल्म वाला है। وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِأَهْلِهِ إِنِّي آنَسْتُ نَارًا, जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों से कि बेशक मैंने एक आग देखा है, سَآتِيكُم مِّنْهَا بِخَبَرٍ, तो जल्द मैं तुम्हारे पास कोई खबर लेके आता हूँ वहां से, और आतीकुम बिशहाबी क़ब्सिन, या कोई
आग का सुलगाया हुआ अंगारा लेके आता हूँ, लअल्लकुम तस्तलून, शायद कि तुम जो है उससे गर्मी हासिल करो, यानी उसको जला के तापना जो होता है। वही वाकया जो मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को लेकर के मदियन से निकले थे और जा रहे थे, और रास्ते में उन्होंने, ठंडी रात थी, रास्ता भटक गए थे और सख्त सर्दी रात थी, तो एक आग देखी तो कहा कि यहाँ रुको, जाता हूँ कुछ लेके आता हूँ, या तो रास्ता मिलेगा बताएगा या तो कोई आग लाऊंगा तो हम दोनों मिलके उससे गर्मी हासिल कर लेंगे। फलम्मा जाहा नूदिया, तो जब वो उसके पास आया, नूदिया आवाज दी गई, अनबूरी का मन फिन्नारी ओमन हौलहा, कि बरकत दी गई है जो कोई आग में है और जो उसके इर्द गिर्द है, यानी चारों तरफ बरकत दे दी गई है। वो सुभान अल्लाह रब्बिल आलमीन, और पाक है अल्लाह जो सारे जहान का रब है। यानी उनको आवाज दी गई मूसा अलैहिस्सलाम को, या मूसा, ए मूसा, इन्नहु अनल्लाह, बेशक हकीकत यह है कि मैं ही अल्लाह हूँ, अल अजीजुल हकीम, जो गालिब और हिकमत वाला। वो अल्क आसा का, और डाल दे अपनी लाठी को, फलम मार आहा, तो जब देखा, अब देखिए यहाँ पर बहुत शॉर्ट में एकदम सूरह ताहा के अंदर हम पढ़ के आए, अकद अल्लाह ने पूछा तुम्हारे हाथ में क्या है, पूरा तस्वीर पूरा, यहाँ अल्लाह ने कहा डाल दे अपनी लाठी को, तो जब देखा उसे, तहतज़ हुआ, हरकत करने लगा, कान्ना जानमन वल्ला मुद्दिरन, तो बोला कि वो एक जो है सांप है, तो मूसा अलैहिस्सलाम वल्ला मुद्दिरन, पीठ फेर के भागे, वलम युआक्किल, और मुड़ के देखा नहीं, सांप देखा, अब यहाँ पर ये जिक्र आ रहा है और कहीं और तो नहीं, यहाँ पर ये जिक्र आ रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम मुड़ के देखा भी नहीं, पीछे मुड़ के भागे। या मूसा ला तखफ, कहा मूसा डरो मत, इन ला यखाफु लदैयल मुरसलून, बेशक मेरे पास रसूल डरा नहीं करते, मेरे पास रसूल डरा नहीं करते, इल्ला मन ज़लमा सुम्मा बदला हुस्नन बादा सूइन, नहीं मेरे पास रसूल डरा नहीं करते, डरता कौन है, इल्ला मन ज़लमा, मगर जो ज़ालिम, यानी डरने वाला जो, यानी जुल्म जो है उसको डरना चाहिए, ज़ालिम को डरना चाहिए, डरता कौन है, ज़ालिम, इल्ला मन ज़लमा, मगर जो ज़ालिम है, सुम्मा बदला हुस्नन, लेकिन फिर उसने अगर बदल दिया अच्छाई से, बादा सूइन, बुराई के बाद, इन्नी गफूरुर रहीम, तो बेशक मैं बख्शने वाला और रहम करने वाला हूँ। जो ज़ालिम है उसको वो डरता है, जुल्म जो है डरने वाली चीज है, लेकिन जुल्म के बाद भी कोई आदमी अगर अच्छाई करता है, बुराई बदल देता है, तो अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला। वह अदखिल यदका फी जेबिका, और अपने हाथ को डालिए अपने गरीबान में, तखरुज बैज़ा मिन गैरि सौइन, और वो निकलेगा सफेद बगैर किसी बीमारी के। फिर तिसे आयात इन इला फिरौन व कौमिही, ये नौ निशानियों में से है फिरौन और उसकी कौम की तरफ। नौ निशानी से पहले हम जो है पढ़ के आ चुके हैं उधर सूरह आराफ में, और कई जगहों उधर जो है सूरह हिज्र के अंदर, तो वहां जो हमने देखा था कि और भी कई निशानियां अल्लाह ने सूरह आराफ में जिक्र किया था, कई और निशानियां जो नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दिया था, तूफान है, टिड्डी है, खून है, मेढक, कई अजाब आए थे सब निशानी के तौर पर। अल्लाह ने कहा कि ये नौ निशानियों में से ये भी है फिरौन और उसकी कौम की तरफ, इन्नहुम कानु कौमन फासिकीन, और बेशक वो फासिक कौम है। फलम्मा जाअतहुम आयातुना मुबसिरतन, तो जब आ गई उनके पास हमारी निशानियां आंख खोल देने वाली, यानी ऐसी निशानी जो उनकी आंख खोल दे, कालु हाजा सिहरुम मुबीन, उन्होंने कहा कि ये खुला हुआ जादू, वह जहदू बिहा, और इनकार कर दिया उन्होंने इसको, इनकार कर दिया, वस्तयकनतहा अनफुसुहुम, जबकि उनका दिल उस पर यकीन कर चुका था उनके। देखिए एक इंसान कभी जबान से इनकार करता है लेकिन दिल इनकार नहीं करता है, उसको याद रखें। कभी कभी सच्चाई इंसान को पता होती है अंदर, लेकिन चूंकि कोई ना कोई वजह होती है, बड़ाई है, बड़कपन है, तकब्बुर है, अना है, समाज में, तो आदमी इनकार। अल्लाह ने कहा कि उन्होंने इनकार किया जबकि उनका दिल यकीन कर रहा था, क्यों इनकार किया, जुल्म व हुलुवा, जुल्म और सरकशी की वजह से, तकब्बुर। फंदुर कैफ काना आकिबतुल मुफ्सिदीन, तो नबी आप देखिए कैसा अंजाम हुआ फसादियों का। वलकद आतैना दाऊद व सुलेमान इल्मा, और यकीनन हमने दाऊद और सुलेमान को इल्म दिया था। وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن من عباده المؤمنين, और उन दोनों ने दुआ किया, क्या कहा, दोनों ने कहा दाऊद और सुलेमान ने, الحمد لله الذي, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमको फजीलत दिया है अपने मोमिन बंदों में से बहुत से लोगों पर, बहुत से लोगों पर हमको फजीलत दिया। तो दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम दोनों ने अल्लाह ताला की ये तारीफ किया, الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين, وورث سليمان داوود, और सुलेमान को हमने वारिस बनाया दाऊद का, बाप बेटे थे, दाऊद अलैहिस्सलाम पहले थे, बादशाह थे,
उनके बाद सुलेमान वारिस बने और ये भी ऐसे बादशाह कि उनसे पहले कोई ऐसा नहीं और बाद में भी कोई नहीं। वकाल या अय्युहन नास, और सुलेमान सलाम ने कहा कि अय लोगो, उल्लिमना मंतिकत तैर, मुझे परिंदे की बोली सिखाई गई है। वो उतीना मिन कुल शयइन, और हर चीज में से कुछ मुझको दिया गया है। इन्ना हाज़ा लहुल फज़्लुल मुबीन, और ये बहुत बड़ा खुला हुआ फजल है अल्लाह का। वहुशिया अली सुलेमान जुनूदहु, और जमा किया गया, इकट्ठा किया गया सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए, यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जुनूदहु, लश्कर, उनका लश्कर, मिनल जिन्नी वल इंसि वत्तैरि, जिन्नों में से, इंसानों में से, परिंदों में से, वहुम युज़ऊन, और वो सब अलग अलग तकसीम किए जाते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो लश्कर उनके पास जमा किए जाते थे और सबको अलग अलग तकसीम किया जाता था, जिन्नों की अलग फौज, अलग जमात, इंसानों की अलग, परिंदों की अलग, और परिंदों में भी, जानवरों में भी अलग अलग, तो सबको अलग अलग खाने में बांटना, और उसके बाद फिर अलग अलग एक अमीर या उसका जिम्मेदार बनाना उनमें, इंसानों में, जिन्नातों में अलग अलग। तो ये पूरा कितना मतलब जबरदस्त निज़ाम था, मैनेजमेंट कितना था। अल्लाह कह रहा है कि वो फिर अलग अलग उसमें वो तकसीम करते थे खबर लेने के लिए, ताकि देखें। यहाँ तक कि एक बार वो आए एक चूंटियों की वादी पर, चूंटियों की वादी, जा रहे थे कहीं से अपने कुछ लश्करों को लेकर के, तो एक इलाके से गुजरे, उस इलाके में चूंटियों की वादी थी, मतलब वहां चूंटियां बहुत सारी थी। कालत नमलतुन या अय्युहन नमल, एक चूंटी ने कहा कि ऐ चूंटियों, दाखिल हो जाओ अपने अपने गिलों में, अपने अपने घरों में। ला यहतिमन्नकुम सुलेमानो व जुनूदुहु, कहीं तुमको कुचल ना दे सुलेमान और उसका लश्कर। वहुम ला यशुरून, और इस हाल में कि वो जानते नहीं है तुमको, तुम नीचे बैठे रहोगे, कहीं वो उनका लश्कर, इतना बड़ी फौज सारे यहाँ जा रही है, पूरा तुमको कुचल ना दे, अपने अपने बिलों में चली जाओ। फतबस्सम ज़ाहिकन, तो मुस्कुरा, अभी सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सुन लिया वावा, वो बोली पहचानते भी थे, जानते भी थे, समझते भी थे। फतबस्सम ज़ाहिकन, तो वो हंसते हुए मुस्कुरा दिए, हंसते हुए मुस्कुराए। इन कौलिया, उसकी बात से, उसकी बात सुन के मुस्कुराए और हंसे। वकाल रब्बी औज़िअनी, और दुआ किया। देखिए, एक आदमी जिसके पास इतनी बड़ी नेमत हो, यही फर्क होता है एक मोमिन में और एक दुनिया परस्त में। दुनिया परस्त इंसान जब उसको दुनिया मिलती है ना, तो हर चीज में उसको अपनी बड़ाई, तकब्बुर। लेकिन जो मोमिन होता है ना, कोई नेमत मिली ना, तो फौरन ज़बान पे अल्लाह का शुक्र, फौरन कहा रब्बी औज़िअनी अन अशकुरा निअमतक अल्लती अनअमता अलैया व अला वालिदैया व अन आमिला सालिहन तरज़ाहु, दुआ कर डाला। उसकी बात सुन के मुस्कुराए और कहा है मेरे रब, तू मुझे तौफीक दे कि मैं तेरा शुक्रिया अदा करूं, तेरी नेमत का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर इनाम किया है और मेरे वालिदैन पे इनाम किया है, और मैं नेक अमल करूं इसकी भी तौफीक मुझे दे, ऐसा नेक अमल तर्ज़ा हो जिससे तू राजी हो जाए। वादखिलनी बिरहमतिका मिन इबादिका सालिहीन, और तू हमें अपने सालिहीन बंदों में शामिल कर। इतनी बड़ी नेमत, चूंटियों की आवाज सुनी, हाँ, और चूंटियों का निजाम देखिए, एक चूंटी मलिका होती है सारे लोगों पर, सबको अंदर जाने के बोलती है। सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और फौरन इतनी बड़ी नेमत के बाद अल्लाह की तारीफ, अल्लाह और तौफीक दे दे कि मैं तेरा शुक्रिया अदा करूं। इससे मालूम होता है कि इंसान दुनिया में कोई भी फजीलत उसको मिले ना, हाँ, दौलत, रुतबा, ओहदा, शोहरत, सारी चीजें, हर उसके दिल में हमेशा झुकाव अल्लाह की तरफ होना चाहिए कि मतलब अल्लाह की अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी तारीफ कुछ भी नहीं। वतफक्कदत तैरा, और परिंदों का जायजा लिया एक दिन सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, यहाँ अल्लाह तआला ने सुलेमान सलाम का जिक्र कई जगहों पे किया है, बस कहीं शॉर्ट कहीं तफसील। वो तफक्कदत तैरा, परिंदों का जायजा लिया एक दिन, परिंदों का हिसाब ले, जायजा ले रहे थे। फकाल मा ली अला अरल हुदहुदा, तो कहा कि मैं, क्या बात है, मैं देख नहीं रहा हूँ हुदहुद कहाँ है, हुदहुद परिंदा दिख नहीं रहा है। अम काना मिनल गायबिन, क्या वो गायब रहने वालों में से है, यानी एबसेंट है वो। देखिए, इससे मालूम होता कितना मतलब कैसा मतलब जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम किस तरह से मतलब मैनेज करने वाले, कितने जबरदस्त थे कि मतलब छोटी छोटी चीजों पे भी उनकी निगाह, एक आदमी बड़ा बन जाता ना, छोटी चीजों पे निगाह नहीं होती, छोटी छोटी चीजों पर भी निगाह रखते थे। क्या हुदूद किधर दिखाई नहीं दे रहा है, क्या वो आज एबसेंट गायब है, लव आज जिबन ना हुआ अजाम शरीदा, वो आएगा ना तो उसको मैं बहुत सख्त अजाब दूंगा आज, और लव अजबहन अजबहन ना हो, या तो फिर मैं उसको जबह कर दूंगा। सजा दो ही होती है, या तो भाई जेल में बंद कर दो, कोई सजा छोटा मोटा होता है, एक होता है फांसी। तो कहा कि या तो मैं उसको, अगर जिस उसकी सजा उसके जो है गलती के अतबार से, वो गायब है ना, आएगा तो गलती के अतबार से, या तो मैं उसको सजा दूंगा कोई बहुत सख्त, या तो उसको जबह कर दूंगा, खत्म कर दूंगा। औल याती अन्नी बिसुल्तानी मुबीन, क्या मेरे पास वो कोई वाज़ह दलील लेकर के आए, भाई अपने गैर हाजिर होने की कोई जो है वजह बताएगा, क्यों गैर हाजिर है, कोई जो है रीजन बताए, जो वरना मैं उसको
कत्ल कर दूंगा या तो सजा दूंगा। फरमा कसा गई रबाई जी, थोड़ी ही देर ठहरे हुए, थोड़ी देर ठहरे थे, अभी हिसाब किताब जो हो रहा था सबका ले रहे थे, थोड़ी देर ठहरे थे कि अचानक वो परिंदा आ गया। फकाल अहत तो बिमा लम तुहित बिही, वो आगे पहुंच गया, कहा कि जो मैं इहाता कर चुका हूं वो आप इहाता नहीं किए, जो मुझको मालूम है वो आपको नहीं मालूम। वजीह तो कभी सब इम बे नबी यकीन, और मैं आपके पास सबा से एक यकीनी खबर लेके आया हूं। सबा एक इलाका था जो है बड़ा, बाद में एक जो है बड़ा हो गया यमन में जो है था, तो जो है कहा कि जो है मैं सबा जो शहर या जो इलाका या जो मुल्क उसको था, मैं वहां से एक जो है खबर, यकीनी खबर लेके आया हूँ। इन्नी वजदत तो इमरातन, मैंने पाया वहां एक औरत है जो हुकूमत कर रही है उन पर, अपनी आवाम पर, वहां सबा वालों पर हुकूमत एक औरत कर रही है। ताज्जुब की बात है, लेकिन परिंदा भी ताज्जुब से कह रहा है एक औरत हुकूमत कर रही है, जबकि हुकूमत औरत के लिए करना ये गलत है। नबी ने फरमाया कि जिस कौम में कोई औरत हाकिम बन जाए तो वो कौम फला नहीं पाएगी। तो जो है कहा कि एक औरत हुकूमत कर रही है, ऊतियत मिन कुल्ले शयइन, और उसको हर चीज में से एक बहुत सी चीज दी गई है, वलहा अर्शुन अजीम, और उसके पास एक बहुत ही अजीम अर्श है, यानी तख्त है उसका, बहुत ही बड़ा तख्त है, यानी बहुत कीमती है जिससे बैठती है वो। वजह तो हुआ वक्का महा यसूर, मैंने पाया उसको, यानी तो वो सजदा करते हैं जिस शम्स के सिवा सूरज की, एक परिंदा भी ताज्जुब करे परिंद चरिंद सब, तो उसने आगे ताज्जुब से कहा कि वो उसकी कौम सजदा करती है सूरज को अल्लाह को छोड़ के। शैतान अमालहुम, और शैतान ने उनके आमाल को मुजयन कर दिया, खूबसूरत कर दिया है, फसद हमारी सबील, तो रोक दिया है उनको सीधे रास्ते से, वहुम ला यहतदून, और वो हिदायत नहीं पा रहे हैं। अल्लाह यसजुदु लिल्लाह, कि वो ना सजदा करें अल्लाह की, यानी शैतान ने रोक दिया उनको, तो अल्लाह की सजदा ना करें, अल्लाह के लिए सजदा ना करें। अल्लज़ी युख्रिजुल खबअ फिस समावाति वल अर्ध, जो जमीन और आसमान से छिपी चीजों को निकालता है, ये परिंदा बोल रहा है, सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पूरा बोल रहा है कि वो लोग अल्लाह को सजदा नहीं कर रहे हैं, जो अल्लाह जमीन से आसमानों जमीन की छिपी चीजों को निकालता है, और वो जानता है जो तुम छिपाते हो, जो तुम जाहिर करते हो, उसकी इबादत नहीं करते, सजदा उसके नहीं कर रहे। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, और अल्लाह ही है जो उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, और उसके और वही अर्श अजीम का रब है। काला हज़रत सुलेमान ने कहा, सननज़ुरु असदक्ता अम कुन्ता मिनल काज़िबीन, ठीक है तू तो बोल रहा है लेकिन हम देखेंगे क्या तू सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। इज़हब बिकिताबी हाजा, ये मेरा लेटर लेके जा, इज़हब बिकिताबी, ये लेटर लेके जा मेरा, हाजा अल्क़ही इलैहिम थुम्मा तवल्ल अन्हुम फंज़ुर माज़ा यरजिऊन, फिर तू वहां पलट के कुछ दूर खड़ा रह, देख उधर, देख वो क्या जवाब देते हैं। अब देखिए इसे मालूम होता है कि उसमें हज़रत सुलेमान जो है उस जमाने में लेटर वगैरह पहुंचाना या खत वगैरह, तो इस परिंदे से भी कोई काम लेते थे। बाद लोगों ने कहा कि ये परिंदा जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए पानी बताता था, पानी कहाँ है, किधर है, किस जमीन में, कितना गहराई, ये सब गलत बातें हैं, कहीं भी किसी रिवायत में ऐसा नहीं है। लेकिन यहाँ मालूम होता है कि उसको लेटर देके भेजा, मालूम होता है, इससे मालूम होता है कि ये काम वगैरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हो सकता है इससे लेते रहे हों। तो वो कहा कि जाके डाल दे उसके पास, गिरा दे उसके पास, और फिर वहां से थोड़ा हटके देख वो क्या बातें कर रहे हैं और क्या जवाब दे रहे हैं, आपस में क्या बातें कर रहे हैं। कालत या अयुहल मलअ, अब जो है यहाँ पर पूरी बात खत्म है, बीच में डायरेक्ट ये बात आ रही है, इसका मतलब ये परिंदा लेके गया वहां, डाल दिया, उसको मिल गया उस मलिका को, उस जो है बाद लोगों ने उस मलिका का नाम भी लिया है मलके बिल्किस थी, हालांकि कुरान में कहीं हदीस में कहीं नाम नहीं आया, बस कुरान जितना बताया उतना मानना चाहिए, अपनी तरफ से जबरदस्ती कुछ नहीं करना चाहिए। तो भाई वो बस कुरान बता रहा है कि वो सबा जो मुल्क था या जो शहर था उसकी मालिक थी, उसकी बादशाह थी, नाम कोई भी राउस था। तो उसने कहा, उस मलिका ने कहा, कालत या अय्युहल मलअ, ऐ सरदारो, इन्नी उल्किया इलैया किताबुन करीम, मेरे पास एक इज्जत वाला खत फेंका गया है, मेरे पास एक खत डाला गया है, फेंका गया है। अब उसने वो तरीका निजाम देखा कि परिंदा खत लेके आ रहा है, डाल रहा है, तो भी एक तरह से ताज्जुब वाला था और एक हैरत वाली चीज, कहा कि मेरे पास एक इज्जत वाला लेटर डाला गया है, इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और ये सुलेमान की जानिब से है और ये अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है, और उसने लिखा हुआ था बिस्मिल्लाह, इन्नहु मिन सुलेमान, मतलब ये लिखा हुआ था इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये सुलेमान की जानिब से है और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह तआला अलैया वअलैहि मुस्लिमीन, कि तू मुझ पर यानी मेरे मुकाबले में सरकशी मत कर और मुसलमान बन के मेरे पास से लिया। कालत या अय्युहल मलअ, उसने औरत ने कहा, ए सरदारो, तुम मुझे
हल बताओ फी अमरी, मेरे मामले में, मेरे मामले में कुछ हल बताओ मुझे। मां कुन तो कातियतन अमरन, मैं खुद से कोई फैसला लेने वाली नहीं हूँ। हत्ता तशहदून, यहां तक कि तुम मेरे पास हाजिर रहो, मेरे पास तुम मौजूद हो, बताओ क्या करना है। कालू, उन्होंने कहा नहनु उलू कुवतिन व उलू बासिन शदीद, कि हम तो बहुत ताकत व कुवत वाले हैं और हम जो है बहुत ही सख्त लड़ाकू हैं। उसके पास जो फौज थी से मालूम होता है कि बहुत सख्त और ताकत वाली थी, तो उन्होंने कहा कि हम तो बहुत ताकत वाले और बहुत सख्त लड़ाकू वाले हैं। वल अमर इलैका, अब मामला तुम्हारे ऊपर है, फैसला तुम्हारे ऊपर है। फंजुरी माजा तामुरीन, तो जो तुम देख लो, जो फैसला हमको देना चाहे दो। कालत इन्नल मुलूका, अब उसने क्या कहा कि इन्नल मुलूका, जो बादशाह होते हैं, बेशक जो बादशाह होते हैं, इस दखलु करियतन, जब वो किसी बस्ती में दाखिल होते हैं, अब सदुआ, तो बस्ती को पूरा जो है बिगाड़ देते हैं, फसाद कर देते हैं। वो जालू आईजतन अहलिया अजिल्ला, और उसके रहने वाले जो इज्जत वाले हैं होते हैं उनको जलील कर देते हैं। वो कदालिक यफालून, और ऐसे ही वो करते हैं, क्या वैसे ही करने वाले। मतलब उसने कहा कि आम तौर पे जो बादशाह होते हैं, और वैसे होता था पहले भी, जितनी बादशाहत हुई है देखिए सारे बाद, जो बादशाह होते थे वो अपने गरबे के लिए जिस भी बस्ती में गए उसको तहस नहस किया, बिगाड़ा और लूट लिया पूरा और कब्जा कर लिया। तो उसने वही बात कही कि जो आम तौर पे जो बादशाह होते हैं ऐसा करते हैं, किसी बस्ती में जाए तो फसाद करते हैं, लूट मार करते हैं, इज्जत वालों को जलील कर देते हैं। तो कदा लेके फालून, और इसी तरह ये ऐसा उसको लगा कि इसी तरह ये भी करेंगे। वह इन्नी मुरसलत इलैहिम, अब उसने सोचा कि ठीक है, वह इन्नी मुरसलत इलैहिम, बेशक मैं भेजने वाली हूं उसकी तरफ कुछ हदिया, बे हदीयतन, कुछ तोहफा, और नाजरत बिमा यरजिउल मुरसलून, तो देखती हूं कि वो क्या जवाब देते हैं, यानी क्या जवाब आता है। कुछ तोहफा वोफा, बहुत ज्यादा माल दौलत पूरा जो है उसके पास भेजती हूँ, अगर कबूल, जो आम अगर दुनिया परस्त बादशाह होगा तो कबूल कर लेगा, और उसके बाद जो है हर साल ऐसे ही टैक्स वगैरह या जो भी है देता देते रहेंगे और अमन अमान से रहेंगे, तो भेज के देखते हैं। फलम्मा जा सुलेमान, तो जब वो आया सुलेमान के पास पूरा तोहफा वोफा लदा हुआ, जो कालर तुम्हें दू नानी दिमाग, क्या तुम माल के जरिया मेरी मदद करना चाहते हो, क्या माल के, यानी तुम मुझे रिश्वत दे रहे हो माल के जरिया। फमा आतानी अल्लाह खैरुन, तो जो अल्लाह ने मुझको दिया वो बेहतर है, मिम्मा आताकुम, जो तुम मुझे दे रहे हो, जो तुमको दिया गया है, जो कुछ तुमको दिया गया है उससे बेहतर है जो अल्लाह ने मुझको दिया है। भला अंतुम बे हदीयतिकुम तफ़रहून, तुम ये अपना हदिया लेके जाओ और तुम अपने हदिये में खुश रहो, तुम अपने अपने तोहफे से तुम खुश रहो, लेके जाओ यहां से। और खबर दे दिया, इर्जिउ इलैहिम, जाओ उसके पास, फलना तियन्नहुम बिजुनूदिल्लाह क़िबला लहुम, और उसको बताओ, यानी अभी भी वक्त है, ईमान ले आए, इस्लाम लेके आ जाए, वरना फलना तियन्नहुम, हम जरूर आएंगे उसके पास, उनके पास बिजुनूदिन, ऐसी फौज लेके आएंगे, ला क़िबला लहुम बिहा, कि जिसका मुकाबला करने की ताकत उसके पास नहीं है। वला नुखरिजन्नहुम मिनहा अज़िल्लतन, और हम निकाल देंगे वहां से जो है जलीलों को, जो जिल्लत वाले, वो हम सागिरून, और वो हकीर होंगे, जलील करके हम निकालेंगे और वो हकीर होंगे, यानी ईमान अभी वक्त है, मान लो। काला या अय्युहल मलौ अय्युकुम यातीनी, अब जो है यहाँ पूरा बात, इसका मतलब वो लोग गए, बताए उसकी जो है शान और शौकत और हदिया वापस कर दिया, तो उसको समझ में तो आ गया कि दुनिया परस्त बादशाह नहीं हो सकता है, वरना दुनिया परस्त बादशाह इतना माल और दौलत तोहफा कि मतलब जो है कौन नहीं कबूल करेगा, अच्छे अच्छे बिक जाते हैं, तो वो समझ गए कि बात कुछ और है, और सारी चीजें और लेटर वो खत डालने का तरीका सारी चीजें, तो उसको समझ गया कि बादशाह और ये लोग जाके बताए, तो वो गया कि वहां से चली, वहां से उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आने का फैसला उसने लाओ लश्कर के साथ जो भी है वहां से चली, वो चली। जब वहां से वो चली तो हजरत सुलेमान ने क्या कहा, क्या किया, काला या अय्युहल मलौ अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा, हजरत सुलेमान ने कहा कि अय सरदार, अपने लोगों से पूछा, या अय्युहल मलौ, अय सरदारों, अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा, कौन है जो तुम में से उसका तख्त मेरे पास ले आए, कबल अन यातूनी मुस्लिमीन, उसके यहाँ मुसलमान बन के आने से पहले उसका तख्त कौन है जो मेरे पास लेके आए। काला इफ़रीतु मिनल जिन, जिन्नों में से एक शरकत ने कहा, अना आती कभी कबल अन तकूम अभी मकामी का, आपके यहाँ उठने से पहले हम उसको ले आएंगे, जो आपकी मजलिस ये लगी है, आपके यहाँ आप उठे यहाँ से इससे पहले कि हम उसको ले आएंगे। वही अलैहि लकवी अमीन, और बेशक मैं इससे बहुत ही कुदरत रखता हूँ और ईमानदार भी हूँ। काला लजी इंदहु इल्मुन, कहा उस शख्स ने जिसके पास किताब का इल्म था, उसके अलावा किसी ने कहा, कौन था अल्लाह बेहतर जाने, बाद लोगों ने कहा वो जिन नहीं था, इंसान था, बाद लोगों ने, बहरहाल जो भी अल्लाह ने इसको, एक ने कहा जिसके पास किताब का इल्म था, कौन सी किताब के अल्लाह बेहतर जाने, उसके पास किताब का इल्म था, अना आती कभी ही कबल अन यर्तद्द इलैक तरफ़ुका, मैं आपके पास ले आऊंगा आपकी पलक झपकने से पहले,
फलम्मा राहु मुस्तकिरन इंदहु, सुलेमान ने फौरन देखा, एक पलक झपकी तो देखा इधर मौजूद था, काला हादा मिन फसद। देखिए फौरन जो है, देखिए मोमिन का जुमला होता है हर वक्त उसकी जबान से कुछ भी अच्छा हुआ, खैर हुआ, फायदा हुआ, काला हादा मिन फजल रब्बी, अपनी बड़ाई नहीं, अपना कुछ नहीं, हादा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है, मेरा कोई कमाल नहीं जो कि जिसने किया उसका कोई, हादा मिन फजल रब्बी, मेरे रब का फजल है। लियबलुअनी, क्यों अल्लाह ने मुझको फजल दिया है, फजल क्यों दिया है, लियबलुअनी, ताकि वो मुझको आजमाए, कि अल्लाह मुझको आजमाना चाहता है, अशकुरु अम अकफुर, मैं शुक्र अदा करता हूं या कुफ्र करता हूं। मन शकर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, और जो शुक्र करेगा उसका फायदा उसके नफ्स को होगा, उसको होगा, खुद उसको होगा। ओमन कफर फइन्न रब्बी गनीयुन करीम, और जो कुफ्र करेगा तो बेशक मेरा रब जो है गनी है, बेनियाज है और इज्जत वाला है। काला नक्किरु लहा अर्शहा, हज़रत सुलेमान ने कहा कि इसके अर्श को, इसके तख्त को जो है ना बदल दो, उसको जो है थोड़ा सा उसको, उसमें कुछ जो है चेंजिंग कर दो। नंजुर अतहदी अम तकून मिन अल्लज़ीन ला यहतदून, यहतदून, देखता हूं क्या वो हिदायत पाने वालों में से है, यानी क्या वो वाकई पहचान सकती है, या वो उन लोगों में से है जो हिदायत या रास्ता नहीं पाती, क्या वो राय पाने वालों में से है या राह पाने वालों में से नहीं है, पहचान पहचानती है कि नहीं पहचानती। फलम्मा जात कीला हाकज़ा अर्श की, जब वो आई तो हज़रत सुलेमान ने पूछा, जब वो आ गई हज़रत सुलेमान ने पूछा हाकज़ा अर्श की, क्या तुम्हारे पास भी ऐसा तख्त है, ये नहीं पूछा कि ये तुम्हारा तख्त है, हाकज़ा अर्श की, क्या तेरे पास भी ऐसा तख्त है। कालत का अन्नहु हुआ, उसने कहा गोया ये वही है, तो कुन्ना मुस्लिमीन, उसने कहा सोचा समझा देखा, कहा लगता ये वही है, कालत का अन्न हुआ गोया वो वही है, तो ऊतीन इल्म, और हमको तो इल्म दिया गया है, मिन कबलिहा इससे पहले, यानी इससे पहले ही हमको ये मालूम हो चुका है आपकी बादशाहत, आपका मर्तबा, आपका इल्म, इससे पहले ही हम आपके बारे में मालूम हो चुका है, वो कुन्ना मुस्लिमीन, और हम मुसलमान, वो सद्दहा मा कानत ताबुदु मिन दूनिल्लाह, और उसको रोक के रखा था, यानी उस औरत को रोक रखा था जो वो इबादत करती थी अल्लाह के सिवा, इन्नहा कानत मिन कौमिन काफिर, और वो काफिर कौम में से थी, क्या रोका, जिसकी वो इबादत कर रही थी उन्हीं लोगों ने उसको रोक रखा था, उसके कौम के लोग ये सूरज की इबादत कर, तो उन्होंने उसको रोक के रखा था। फिर अलहद खुली सरहा, उसने कहा गया कि दाखिल हो जा, उस औरत हज़रत सुलेमान ने कहा दाखिल हो जा, कहाँ पर, कि महल में दाखिल, चल महल में चले जाओ अपने महल में, अब उनको मतलब इस्तकबाल के लिए कहा चलो महल में। फलम्मा रात वो हबीब हसीबत हो लुज्जतन वकशफत अन साकिया, तो जब उसने देखा महल में जाने की जब दावत दिया चलो महल में, फलम्मा रात हो, जब उसने देखा तो उसने एक गहरा पानी समझा, जो फर्श था, तो जो फर्श था जिसने सुलेमान अलैहिस्सलाम जो बनवाया था जो महल का, तो जब उसने देखा तो उसको गहरा पानी शुमार समझ गई कि बहुत ही गहरा पानी है। वकशफत अन साकिया, और अपने पिडलियों से कपड़े को उठा लिया पैर से, ताकि पानी अपने पैर रखने के लिए जब महल की तरफ बढ़ाई उसने, तो इतना गहरा पानी, ऐसा मतलब पत्थर था वो, ऐसे लग रहा था गहरा पानी, तो इतना चमकने वाला था, तो अपने उसने जो है अपने पैर की पिडलियों को उठा, यानी कपड़े को उठाया पिडलियों पर से, जैसे कोई आदमी पानी में जाता तो कपड़े उठाता, तो उसने अपने कपड़े को पिडली से उठाया। काला इन्नहु सरहुम मुमर्रदुन मिन क़वारीर, हज़रत सुलेमान ने कहा कि ये शीशे का साफ मुलायम बनाया हुआ फर्श है, ये पानी नहीं है, शीशे का बनाया हुआ साफ मुलायम फर्श है। कालत रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी व अस्लमतु मअ सुलेमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उसने कहा कि इन्नी ज़लमतु रब्बी, ऐ मेरे रब मैंने अपने ऊपर बहुत ज़ुल्म किया, बहुत ज़ुल्म किया अपने ऊपर, व अस्लमतु मअ सुलेमान, और मैं इस्लाम लाई सुलेमान के साथ में उस अल्लाह पर जो रब्बुल आलमीन है, सारे जहान का रब है। बहरहाल इतना वाकया उसका है, तो वही मान ले आए, यहीं तक हम रहने देते हैं इंशाल्लाह। फिर سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك